Hello everyone, welcome to another video, and today we are going to talk about chemical bonding. And in AS chemistry, I feel this is the longest chapter, and so this video is going to be a bit long, so you'll have to bear with me. And I would recommend not watching the video in one go. For best result, you have to watch this video in like 20-25 minutes bouts, okay? Because there are around 4 to 5 major concepts that is going to be discussed in chemical bonding. And once you are done watching or understanding all the concepts, and you can go to the topical video. So let's rock and roll. There are a few things that we already know, like why do atoms bond. We know atoms from O levels, we have discussed that atoms bond to complete their outermost shells. They bond to complete their outermost shells, right? So I expect you guys to know ionic bonding and metallic bonding and covalent bonding of O levels. Okay, aur ag jinko revision chahiye wo meri video dekh sakte hain, jaake O levels ki playlist khole and watch the video on ionic and covalent bonding. I'll still go through some basics of an ionic bond. Ke positive ions bante hain jab atom electron lose karta hai, wo usually metals hote hain, aur negative ions bante hain jab atom electron gain karta hai, jo ki non metals hote hain usually. Ke positive and negative ions aapas mein electrostatic force of attraction build karte hain, jisko hum आयोनिक बॉन्ड कहते हैं। इसकी कुछ एग्जांपल्स हैं, जिसमें मैग्नीशियम ऑक्साइड है, ये सारी ओ लेवल्स के कॉन्सेप्ट हैं जो कि आपको आने चाहिए ऑलरेडी। उसके बाद कैल्शियम क्लोराइड एग्जांपल है। कैल्शियम के पास आउटर मोस्ट में 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्लोरीन के पास एक एक होता है, तो वो एक एक दोनों में ट्रांसफर कर देता है। Then coming to some basics of covalent bonds, तीन तरह के होते हैं, सिंगल, डबल, ट्रिपल। सिंगल में एक इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर हो रहा होता है, जिसमें क्लोरीन में है। मीथेन में कार्बन के पास 4 बॉन्ड्स हैं, 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं, हाइड्रोजन के पास एक होता है, तो 4 हाइड्रोजन लग जाते हैं, लाइक CH4 इज फॉर्म्ड। ये सारे ओ लेवल्स के कॉन्सेप्ट हैं, और अगर ये अच्छे से रिवाइज करने हैं तो फिर ओ लेवल्स की वीडियो देख लो। Then we have double covalent bonds. डबल कोवेलेंट बॉन्ड्स व्हेन 2 इलेक्ट्रॉन पेयर आर शेयर्ड, लेट्स से ऑक्सीजन में होता है और कार्बन डाइऑक्साइड में होता है। एंड ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड्स आर फॉर्मड व्हेन 3 इलेक्ट्रॉन पेयर आर शेयर्ड। ऑल ऑफ दिस आर द कॉन्सेप्ट्स ऑफ ओ लेवल्स, और इसके रिवीजन के लिए अगेन आई एम रिपीटिंग अगेन एंड अगेन, वॉच द ओ लेवल्स विद यू। ओके, नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट समथिंग दैट इज एंटायरली रिलेटेड टू ए लेवल्स, एंड दिस इज the fourth type of bonding. It's known as coordinate covalent bonding, jiska ek aur naam hota hai, we also call it dative bonding. Normally jo humne covalent bonding padhi hai wo hoti hai jab electron mutually share hote hain, yani ki agar ek atom ek electron de raha hai to dusra bhi ek hi de raha hota hai, aur agar ek atom 2 electron share kar raha hai to dusra bhi 2 electron share kar raha hota hai. But in dative bonding electron sirf ek hi atom share kar raha hota hai. It's pretty much like one side love, jisme ek bechara, this is like a shout out to boys especially, के बेचारे एक साइड से ही जो है ना, ऑल अट्रैक्शन इज फ्रॉम वन साइड एंड द अदर इज नॉट इंटरेस्टेड, राइट? तो डेटिव बॉन्डिंग इज प्रीटी मच लाइक दैट। तो एक ही एटम अब दोनों इलेक्ट्रॉन दे रहा होता है जो कि बॉन्ड बनाने के लिए रिक्वायर्ड है। लेट मी गिव यू एन एग्जांपल हियर। एन एग्जांपल इज द फॉर्मेशन ऑफ अमोनियम आयन। अमोनियम आयन क्या होते हैं? NH4+1। अब देखो अमोनिया है, राइट? नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर है। Now you need to understand one thing, dative bond बनाने के लिए it's mandatory के जो atom जिसने दोनों electron देने हैं उसके पास lone pair होना चाहिए, तभी तो अपने दोनों electron देगा ना, ठीक है? तो while for dative bond to be formed, it's a requirement that an atom has to have a lone pair, okay? और देखो hydrogen के पास कोई electron नहीं है, ठीक है? इसके ऊपर plus one charge, इसके पास कोई electron नहीं है। अब क्या करेगा nitrogen? अपने दोनों electron hydrogen के साथ share कर लेगा और इसके साथ एक bond बना देगा। अब you can see कि ये और ये म्यूचुअल शेयरिंग से बने हुए हैं बॉन्ड्स, तो ये कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं। डॉट क्रॉस, डॉट क्रॉस, डॉट क्रॉस, दोनों एटम्स शेयर कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दोनों डॉट्स हैं, इनके दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन ही शेयर किए हैं, ठीक है? तो ये डेटिव बॉन्ड बनेगा। डेटिव बॉन्ड को रिप्रेजेंट करते हैं एरो से। एरो की टेल उस तरफ होती है, उस एटम की तरफ होती है जो इलेक्ट्रॉन दे रहा होता है, और एरो का हेड उस तरफ होता है जो एटम इलेक्ट्रॉन ले रहा होता है। जिस तरह हाइड्रोजन वॉज द एट द रिसीविंग एंड of those 2 electrons and nitrogen was at the giving end of those 2 electrons. That's how a dative bond is formed. So do aapke course mein 2 examples hain, iske ek ammonium ion hai aur ek Al2Cl6 hai jo ki hum next usme karte hain.
यहाँ पे दिस इज द फॉर्मेशन ऑफ Al2Cl6। ओके तो दो AlCl3 के मॉलिक्यूल्स हैं, AlCl3 और AlCl3, और क्लोरीन के पास काफी सारे वाफर अमाउंट में लोन पेयर होते हैं। तो ये क्लोरीन ये अपना लोन पेयर इस एल्यूमिनियम के साथ शेयर कर लेगा, और ये क्लोरीन इस एल्यूमिनियम के साथ अपना लोन पेयर शेयर कर लेगा। तो ये देखो, तो ये डेटे बॉन्ड बन गया, क्लोरीन यहाँ से शेयर कर रहा है और यहाँ से शेयर कर रहा है, तो ये डेटे बॉन्ड बन गया और ये वाला डेटे बॉन्ड बन गया, ठीक है ना। तो ये दो एग्जाम्पल्स हैं जो आपके कोर्स में, ए लेवल्स में जो चेंजेस आएंगे ना सबसे ज्यादा वो आएंगे कोवेलेंट बॉन्डिंग में। आयोनिक मेटालिक, दे एक्सपेक्ट यू टू नो आयोनिक एंड मेटालिक ऑलरेडी फ्रॉम ओ लेवल। जितना ओ लेवल में पढ़ा था आयोनिक और मेटालिक आपको उतना आना चाहिए, और कोवेलेंट बॉन्ड के बेसिक भी आपको आने चाहिए। अब हम जाएंगे थोड़ी डेप्थ में कोवेलेंट बॉन्डिंग की, लेट्स सी। तो उसके लिए हमें कुछ चीजें अनलर्न करनी पड़ेंगी। लाइक वी हैड टॉक्ड अबाउट समथिंग इन ओ लेवल एक्सटेंसिवली, दैट व्हाई डू एटम्स बॉन्ड, एटम्स कंप्लीट एटम्स बॉन्ड टू बिकम स्टेबल। और वो स्टेबल कैसे होते हैं, अपने ऑक्टेट्स पूरे करके, अपने ड्यूप्लेट्स पूरे करके। बट दिस इज नॉट ट्रू, लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल हियर, बल्कि लेटर ऑन देता हूँ आपको एग्जाम्पल। देखो समटाइम्स ये होता है कि एक एटम के पास इतने इलेक्ट्रॉन्स होते ही नहीं है कि वो अपना ऑक्टेट पूरा कर सके या आउटर मोस्ट शेल पूरा कर सके, और समटाइम्स एक एटम के पास 8 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आउटर मोस्ट शेल में। तो किसी भी एटम के स्टेबल होने के लिए दिस इज नॉट अ रिक्वायरमेंट। ओके, आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट करना इज नॉट द रिक्वायरमेंट फॉर एन एटम टू बिकम स्टेबल। लेट्स सी सम एग्जांपल्स। अब देखो ये कंपाउंड है BF3, बोरॉन ट्राइफ्लोराइड। अब बोरॉन के अगर आउटर मोस्ट में इस टाइम पे इलेक्ट्रॉन्स काउंट करो तो 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6। आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है बोरॉन के, 6 इलेक्ट्रॉन्स है। तो ऑक्टेट तो पूरा नहीं हुआ उसका, 2 इलेक्ट्रॉन्स कम है, लेकिन स्टिल कंपाउंड तो उसने बना दिया, राइट। तो इस केस में क्या हुआ, ऑक्टेट आपका श्रिंक हो गया। और अगर आप यहां पे देखो तो सल्फर के पास 2, 4, 6, 8, 10, 12, दिस इज SF6। तो सल्फर के पास 12 इलेक्ट्रॉन्स है ऑक्टेट में, तो ये तो आपके पास 8 से ज्यादा हो गए इलेक्ट्रॉन्स आउटर मोस्ट शेल में। तो ये क्या हो गया, आपका ऑक्टेट एक्सपैंड हो गया, राइट। तो ये श्रिंकिंग और एक्सपैंडिंग जो है ना, ये अभी मैंने फ्लोट की है, जस्ट कीप इट इन माइंड, आई विल रिलेट इट अराउंड 4 to 5 मिनट्स लेटर। तो अगर हम देखें तो कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है, बेसिकली ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं ना। अब जैसे फॉर एग्जांपल एक हाइड्रोजन एटम दूसरे हाइड्रोजन एटम से मिलकर H2 बना देता है, राइट। हाइड्रोजन इज 1s1, एक ही इलेक्ट्रॉन होता है इसके पास 1s1, राइट। अगर ऑर्बिटल की फॉर्म में जाऊं तो ये सिचुएशन है इनकी, ऐसे ही है, ठीक है। तो ये दोनों ओवरलैप कर लेते हैं एक दूसरे के साथ, अभी तो ओवरलैप कर लेते हैं, H2 बन जाता है जिसमें ये सिचुएशन होती है, दैट्स हाउ इट बिकम्स स्टेबल। तो बेसिकली ऑर्बिटल्स ओवरलैप टू फॉर्म अ कोवेलेंट बॉन्ड। लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड्स को हम फर्दर ब्रेक डाउन कर सकते हैं इन टू टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स, वन इज नोन एज सिग्मा बॉन्ड, ठीक है, एंड द अदर वन आई विल टेल यू लेटर। सबसे पहले देखते हैं सिग्मा बॉन्ड होता क्या है। सिग्मा बॉन्ड इज फॉर्म्ड बाय एक्सियल ओवरलैप। एक्सियल किसको कहते हैं, एक्सियल इज आल्सो नोन एज हॉरिजॉन्टल ओवरलैप, ठीक है। वो ऑर्बिटल जो कि हॉरिजॉन्टल होते हैं उनका जब ओवरलैप होता है तो क्या बनता है, सिग्मा बॉन्ड। फॉर एग्जाम्पल एस ऑर्बिटल हमें पता है हॉरिजॉन्टल होते हैं, एक ही एक्सिस के अराउंड है, तो एस और एस ऑर्बिटल ओवरलैप करके क्या बना सकते हैं, सिग्मा बॉन्ड। सिग्मा बॉन्ड को मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, ठीक है। एस और पी का वो ऑर्बिटल जो हॉरिजॉन्टल होता है उसको एक्स कह देता हूं मैं, ये दोनों ओवरलैप के क्या करके क्या बना सकते हैं, सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। और क्या हो सकता है, पी के दो हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल जो हैं वो ओवरलैप करके बना सकते हैं क्या भला, सिग्मा बॉन्ड, है ना। ये तीन पॉसिबिलिटीज ही हो सकती हैं, अगर एक अगर ऑर्बिटल्स को एक्सियली या हॉरिजॉन्टली ओवरलैप करना है, ठीक है। तो ये तीन पॉसिबिलिटी से ही हो सकते हैं, या तो एस एस ऑर्बिटल ओवरलैप कर सकता है, या एस और पी का वो ऑर्बिटल जो हॉरिजॉन्टल है वो ओवरलैप कर सकता है, या पी पी के ऑर्बिटल ओवरलैप कर सकते हैं। तो अगर हम डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देखें तो ये एस और एस ऑर्बिटल है, इन्होंने ओवरलैप किया, ये जो शेडेड रीजन है ये सिग्मा बॉन्ड बन गया। ये एस और पी का हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल इन्होंने ओवरलैप किया, क्या बन गया, सिग्मा बॉन्ड।
पीपी के ऑर्बिटल्स ने ओवरलैप किया, क्या बन गया? सिग्मा बॉन्ड. ठीक है, दिस इज अ टाइप ऑफ अ कोवेलेंट बॉन्ड. अभी मैं बताऊंगा, दिस होल थिंग विल बिकम मोर सेंस एज यू गो इन टू द लेसन. अभी जैसे जो इन्फॉर्मेशन है उसको एग्जैक्टली वैसे पिक करते जाओ. अब देखो एस और एस ओवरलैप की एग्जाम्पल क्या हो सकती है, हाइड्रोजन. हाइड्रोजन में 1s होता है, इसमें भी 1s है, इन्होंने ओवरलैप किया, एस और एस ओवरलैप हो, यानी कि ये जो बॉन्ड बना है क्या बना, सिग्मा बॉन्ड. वी नो कि दिस इज सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, राइट? तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड, ठीक है, एक SS ओवरलैप किया था. अब S और P, अब S और PX की क्या एग्जांपल हो सकती है, इसमें हाइड्रोजन फ्लोराइड है. अब हाइड्रोजन, वी नो हाइड्रोजन में क्या होता है, 1s1, राइट? और फ्लोरीन क्या होता है, फ्लोरीन के पास 9 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो 1s2, 2s2 एंड 2p5, ठीक है. और 2p को अगर मैं फर्दर ऑर्बिटल्स में ब्रेक डाउन करूं तो कैसे होगा, 1 2 3, तो 1 2 3 4 एंड 5, और 1s1 क्या था, सिंपल ये. तो अगर आप देखो तो s और p का वो ऑर्बिटल जो हॉरिजॉन्टल है, देखो जब एक पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल होगा ना तो समझ जाना वो हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल है, ठीक है. अगर एक ऑर्बिटल पार्शियली फिल्ड है ना, जिस तरह ये दोनों फुली फिल्ड है और एक पार्शियली फिल्ड है, तो इसका मतलब वो हॉरिजॉन्टल होगा हमेशा, ठीक है. तो अब ये देखो s और px का ओवरलैप हो रहा है, यानी s और p के हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल का ओवरलैप होगा इसमें, तो hf इसकी एग्जांपल बन गई आपकी s और px ओवरलैप की. जब ये ओवरलैप करेंगे तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा. तो ये उसी की एग्जांपल है, ये 1s था हमारे पास, ये 2p का, ये फ्लोरीन का वो ऑर्बिटल था, p का जो हॉरिजॉन्टल है, तो s और p का ओवरलैप हुआ, ठीक है, ये क्या बना, दिस इज अ सिग्मा बॉन्ड. ओके, यानी कि अभी तक हमें ये समझ में आ रहा है कि अच्छा जहां पे सिंगल बॉन्ड है, जो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड था उसको हम सिग्मा बॉन्ड भी कह रहे हैं, है ना, इट्स जस्ट एन ऑल्टरनेटिव नेम, ठीक है. जहां पे भी सिंगल बॉन्ड आ रहा है उसको हम सिग्मा बॉन्ड ही कह रहे हैं, दैट्स व्हाट इज हैपनिंग. अगर मैं इसको अभी तक करूं तो थर्ड एग्जाम्पल थी हमारी, थर्ड पॉसिबिलिटी के दोनों पी के वो ऑर्बिटल्स हैं जो हॉरिजॉन्टल हैं. अब अगेन एफ टू की एग्जाम्पल ले लो, तो हमें पता है F दोनों फ्लोरीन है, राइट, F और F, तो मैं सिर्फ ऑर्बिटल्स के हद तक करूं तो इन दोनों के एक एक ऑर्बिटल पार्शियली फिल्ड था ना, बाकी दोनों फुली फिल्ड थे, एक पार्शियली फिल्ड था, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 और 5, तो ये दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे तो क्या बना देंगे, सिग्मा बॉन्ड. अगेन फ्लोरीन में हमें पता है सिंगल बॉन्ड होता है, तो सिंगल बॉन्ड जहां पे है वहां पे सिग्मा बॉन्ड है, जो सिग्मा बॉन्ड है वो सिंगल बॉन्ड है, जो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है वही सिग्मा बॉन्ड है, इट इज नॉट मच अ डिफरेंस अभी तक जो हमें पता चला. ओके, तो ये एग्जांपल भी यही है, देखो दोनों पी के वो ऑर्बिटल्स हैं जो हॉरिजॉन्टल है, एफ और एफ, ये जो बॉन्ड बन रहा है ये क्या है, सिग्मा बॉन्ड. तो हमने कर लिया सिग्मा बॉन्ड, अब हम बात करते हैं पाई बॉन्ड की, ठीक है. सिग्मा बॉन्ड इज प्रीटी मच लाइक, इट्स एन एक्सियल ओवरलैप, राइट, हॉरिजॉन्टल ओवरलैपिंग, इट्स लाइक आप किसी से हैंडशेक कर रहे हो, वो क्या है, सिग्मा बॉन्ड. अब पाई बॉन्ड क्या है, पाई बॉन्ड होती है लेटरल ओवरलैपिंग, इफ यू नो द वर्ड यू विल अंडरस्टैंड, इट्स नोन एज लेटरल ओवरलैपिंग, ठीक है. लेटरल भी कह सकते हो इसको, आप वर्टिकल भी कह सकते हो, इजियर वर्ड वुड बी वर्टिकल. और अगर इसको रियल लाइफ एग्जांपल से करूं तो जिस तरह हैंडशेक इज द सिग्मा बॉन्ड, अ हग वुड बी अ पाई बॉन्ड, ठीक है. और ये बात हमेशा याद रखना कि पहले सिग्मा बॉन्ड बनता है और फिर पाई बॉन्ड बनता है, बिल्कुल वैसे अगर आपने किसी से बॉन्ड करना हो, इट स्टार्ट्स फ्रॉम अ हैंडशेक. हैंडशेक इज द फर्स्ट लेवल ऑफ बॉन्डिंग, सबसे पहले आप हैंडशेक करते हो ना, किसी स्ट्रेंजर को भी हैंडशेक करते हो, एंड देन हग कम्स व्हेन यू बिकम फ्रेंड्स विद द अदर पर्सन, राइट. पहले हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनेगा, यानी कि पहले सिंगल बॉन्ड बनेगा, तो ये हमें इशारा ये कह रहा है कि पाई बॉन्ड हैज समथिंग टू डू विद अ डबल बॉन्ड. नाउ लेट्स सी, ओके, सो वी हैव द एग्जांपल ऑफ ऑक्सीजन, ओ प्लस ओ विल फॉर्म ओ टू, राइट. ऑक्सीजन के पास होते हैं 8 इलेक्ट्रॉन, तो आज इनके इलेक्ट्रॉनिक कंफिग्रेशन कर लेते हैं, पहले 1s2, 2s2 और 2p4. अब 2p की करते हैं, अब ये अंडरस्टूड है कि पाई बॉन्ड जो है वो वर्टिकल ऑर्बिटल्स ही बनाएंगे, क्योंकि इट्स अ वर्टिकल ओवरलैप,
तो यहाँ पे जितना सिग्मा बॉन्ड्स जो थे वो हॉरिजॉन्टल ओवरलैपिंग से हो रहे थे, तो उनको सिर्फ हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल्स बना रहे थे, यानी क्या तो एस बना रहा था या पी का वो ऑर्बिटल जो कि हॉरिजॉन्टल है। अब जब भी आपका पाई बॉन्ड बनेगा तो एस तो उसको बिल्कुल भी नहीं बना सकता क्योंकि वो वर्टिकल नहीं होता, और पी के वो वाले ऑर्बिटल्स इसको बनाएंगे जो कि वर्टिकल होते हैं। अब देखो अभी 2p4 है, इसके हम ऑर्बिटल्स बना लेते हैं, 1, 2, 3 एंड 4। तो पहला जो मैंने आपको बताया था, जो पहला पार्शियली फिल्ड होता है वो तो आपका सिग्मा बॉन्ड बनाता है, राइट। अब दोनों ऑक्सीजन ऐसे ही होंगे, दोनों ऑक्सीजन डिटो ऐसे ही होंगे क्योंकि एक ही ऑक्सीजन आइटम है, एक ही जैसी इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी, ठीक है। तो ये जो एक एक पार्शियली फिल्ड था पहला, उसने तो वो तो हॉरिजॉन्टल है, जो पी के हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल्स हैं उन्होंने ओवरलैप किया, उन्होंने तो सिग्मा बॉन्ड बना दिया, ठीक है। लेकिन जो दूसरा होगा वो क्या होंगे, वो होंगे वर्टिकल। ये जब ओवरलैप करेंगे कौन सा बॉन्ड बनाएंगे, पाई, ठीक है। और ऑक्सीजन में हमें पता है क्या होता है, डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। तो पहले सिंगल बॉन्ड बनेगा जो कि सिग्मा बॉन्ड बनाता है, उसके बाद बनेगा डबल बॉन्ड जो कि पाई बॉन्ड बनाता है। इसका मतलब ये है कि एक डबल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड है और एक पाई बॉन्ड है। अभी देखो ये सेम सिचुएशन की पिक्टोरियल फॉर्म है, जो पी के दो थे ना, लेट मी ड्रॉ इट अगेन, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3 एंड 4, ये दो ऑक्सीजन आइटम्स के थे। तो एक ने बनाया सिग्मा बॉन्ड, वो हो गए ये वाले जो पिंक वाले, ये हॉरिजॉन्टल ओवरलैप कर दिया उन्होंने, बना दिया सिग्मा बॉन्ड। उसके बाद जो दूसरे थे जो वर्टिकल वाले थे, उन्होंने क्या बनाया, पाई बॉन्ड, जो कि यहाँ पे बनाया हुआ है, देखो जो वर्टिकल ऑर्बिटल्स हैं, यू कैन सी देम टू बी वर्टिकल, और क्या बना रहे, पाई बॉन्ड, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात समझने की है कि अच्छा चलो पहले अगर सिग्मा बॉन्ड बन रहा है तो आखिर पाई वाले जो है वो ओवरलैप कैसे करें, यानी कि अगर पहले सिग्मा बॉन्ड बन रहा है इसका मतलब है हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल्स ने ओवरलैप कर लिया, यानी कि आपने हैंडशेक कर लिया, और वो हैंडशेक आपने बिल्कुल वैसे ही एक्सटेंडेड रखना है, देन हाउ कैन यू हग, आप नहीं कर सकते, आप उस हैंडशेक को एक्सटेंडेड रख के हग नहीं कर सकते, व्हाई, बिकॉज वो बॉन्ड बन गया ना पहले आपका, हैंडशेक बन गया तो प्रॉक्सिमिटी नहीं हो पाएगी, करीब नहीं आ पाओगे, इस वजह से जो आपके वर्टिकल ऑर्बिटल्स होते हैं वो एक दूसरे को बहुत दूर से ओवरलैप करते हैं, वो एक दूसरे के करीब नहीं आ सकते बिकॉज ऑफ दिस सिग्मा बॉन्ड, वो एक दूसरे के करीब नहीं आ सकते, तो वो दूर से ही ओवरलैप करते हैं। फॉर दिस रीजन पाई बॉन्ड इज ऑलवेज वीकर देन सिग्मा बॉन्ड, फॉर दिस रीजन पाई बॉन्ड इज वीकर देन सिग्मा बॉन्ड, ओके, क्योंकि उनको तोड़ना आसान है, उनका ओवरलैप इतना अच्छे से नहीं हो पाता। एक चीज यहाँ पे समझने की है कि इलेक्ट्रॉन्स है ना ये बेसिकली जो कि ओवरलैप ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स ना क्लाउड्स की फॉर्म में मूव करते हैं, हर इलेक्ट्रॉन का एक क्लाउड होता है, वो क्लाउड्स ओवरलैप करते हैं, ठीक है। तो वो दूर दूर से ओवरलैपिंग होती है, तो ये इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड नहीं बनता। अक्सर बच्चे फिर ये कहना शुरू कर देते हैं इसका मतलब है डबल बॉन्ड इज वीकर देन सिंगल बॉन्ड, ठीक है, नो इट्स नॉट, क्योंकि सिंगल बॉन्ड में सिर्फ एक सिग्मा बॉन्ड है, डबल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड भी और एक पाई बॉन्ड भी है, तो ऑब्वियसली डबल बॉन्ड इज स्ट्रॉन्गर देन द सिंगल बॉन्ड, it's just that the pi bond is weaker than the sigma bond, okay। aur agar isko hum nitrogen ke example tak le jao jahan pe triple bond banta hai, uski bhi main chalo banata hu, nitrogen hoti hai hamari n2, hame pata hai usme triple bond hota hai, nitrogen ke paas hote hain 7 electrons, n hota hai, n is 7, तो 7 इलेक्ट्रॉन्स को हम अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तो बनेगी 1s2, 2s2 और 2p3, तो p ऑर्बिटल अगर मैं उसके बनाऊं तो तीनों पार्शियली फिल्ड होंगे, राइट, तीन पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स होंगे दोनों नाइट्रोजन के। अब यहाँ पे देखो सिचुएशन क्या बन रही है, यहाँ पे सिचुएशन मजे की बन रही है, एक तो बना देगा सिग्मा बॉन्ड जो एक हॉरिजॉन्टल होगा, राइट, इसका मतलब है जो बाकी दो हैं उन्होंने क्या बनाने, पाई बॉन्ड्स, तो यहाँ पे दो पाई बॉन्ड्स बनेंगे। So that's how a triple bond is formed in nitrogen. So basically, एक sigma bond बनेगा हमारा, yeah. So
एक सिग्मा बॉन्ड ने एक सिंगल बॉन्ड बना दिया, राइट, और दो पाई बॉन्ड ने, एक पाई बॉन्ड ने एक डबल बॉन्ड बनाया और दूसरे पाई बॉन्ड ने एक और वर्टिकल बॉन्ड बनाया, तो इस वजह से नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड होता है, दो पाई बॉन्ड होते हैं और एक सिग्मा बॉन्ड होता है, ठीक है। तो एक ट्रिपल बॉन्ड के अंदर दो पाए होंगे और एक सिग्मा होगा। तो जैसे हमने बात की थी, पाई बॉन्ड्स बनते हैं लैटरल ओवरलैपिंग से, राइट, और लाइक दिस वर्टिकल ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं, बट लाइक अब टूल के पहले आपके सिग्मा बॉन्ड बना होता है तो हॉरिजॉन्टल ऑर्बिटल्स ने ऑलरेडी ओवरलैप किया होता है, तो दे कैन नॉट रियली कम दिस क्लोज। तो वो क्या होता है, वो दूर दूर से उनका क्लाउड ओवरलैप करता है लाइक दिस, ठीक है। ये वो बॉन्डिंग एटम्स हैं आपके और ये दूर दूर से उनके वर्टिकल ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं, एज यू कैन सी हियर, नीचे भी आपको नजर आ रहा होगा ये। तो यहाँ पे भी ऐसे ही होता है, ये इतने करीब नहीं आ पाते, दिस इज जस्ट टू शो एक्चुअली में इतने दूर दूर से ही पाई बॉन्ड बनता है। ओके, नाउ नाउ आई विल आस्क यू टू रिकॉल, जो हमने शुरू में ऑक्टेट श्रिंक और ऑक्टेट एक्सपेंशन की बात की थी, ठीक है। तो एक एटम में 8 से कम इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं आउटर मोस्ट में और 8 से ज्यादा भी हो सकते हैं। अब यहाँ से पता है लुक्स ऑफ इट, एक कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक कंफिग्रेशन की है, कार्बन के पास होते हैं टोटल मिला के 6 इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे देखो, बाय द लुक ऑफ इट कार्बन को बनाने चाहिए 2 बॉन्ड्स, क्योंकि इसमें 2 पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल है, लेकिन हमें पता है कि कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, कार्बन 4 बॉन्ड बनाता है। तो वो कैसे पॉसिबल है, वो आखिर वो 4 बॉन्ड कैसे बना लेता है, देखने में तो उसको 2 बनाने चाहिए ना, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आएगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा, तो 2 बॉन्ड बनने चाहिए, 2 ऑर्बिटल्स ओवरलैप करने चाहिए, तो 4 कैसे बनाएगा। तो ये ऊपर वाली एग्जांपल है, देखो ये है ग्राउंड स्टेट, जो हम इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन करते हैं वो होती है ग्राउंड स्टेट में, ठीक है। जब बॉन्डिंग हो रही होती है ना, तो इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी गेन करते हैं और एक स्टेट में जाते हैं जिसको हम कहते हैं एक्साइटेड स्टेट, इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाते हैं। एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन विद इन द सेम शेल मूव कर सकते हैं, जैसे जो भी उनका आउटर मोस्ट शेल है वो उसके अंदर मूव कर सकते हैं, सेकेंड शेल कार्बन का आउटर मोस्ट है तो ये इसमें मूव कर सकते हैं। क्या होता है, एक्साइटेड स्टेट में एनर्जी गेन करते हैं इलेक्ट्रॉन और ये 2s का एक इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाता है, ये एम्प्टी 2p के एक ऑर्बिटल के अंदर। अब देखो बाय द लुक्स ऑफ इट अभी कितने बॉन्ड बना सकते हैं, 1, 2, 3 और 4, 4 पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स होंगे, तो दैट्स हाउ कार्बन मेक्स 4 बॉन्ड्स। जस्ट टू रिवाइज अगेन, एक कार्बन एटम था ग्राउंड स्टेट में, फिर एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गया, उसके बाद देखो मीथेन में क्या होता है, हाइड्रोजन के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो यहाँ पे आके पार्शियल फिल्ड ऑर्बिटल्स के अंदर आके ओवरलैप कर जाते हैं। लेट्स लुक एट अनदर एग्जाम्पल, ये है फॉस्फोरस की, फॉस्फोरस होता है ग्रुप 5 में, यानी कि 15 में, ठीक है। तो आउटर मोस्ट हमें पता है ग्रुप 5 के जो एलिमेंट्स होते हैं उनके आउटर मोस्ट से 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वो 3 इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए, दैट्स व्हाट वी स्टडीड, राइट। एंड इफ यू लुक एट इट, तो सही है, 3 पार्शियल फिल्ड ऑर्बिटल्स को 3 बॉन्ड्स बनाने चाहिए, लेकिन वो ठीक है PCl3 बनता है, देखो 3 बॉन्ड बना दिए, लेकिन देयर इज अनदर थिंग दैट नोन एज PCl5। अभी PCl5 कैसे बनेगा, यहाँ तो फॉस्फोरस से 5 बॉन्ड बनाए, वो बनेगा जब ये एक्साइटेड स्टेट में जाएगा, क्योंकि अगर थर्ड शेल है तो थर्ड शेल में डी ऑर्बिटल डी सब शेल भी तो होता है जो कि बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है, जो कि बिल्कुल इस टाइम पे खाली पड़ा हुआ है, जिसमें कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, 5, 1, 2, 3, 4, 5। अब जब एक बॉन्डिंग के दौरान अगर एनर्जी गेन करेंगे इलेक्ट्रॉन्स, तो ये जो सेम शेल में इलेक्ट्रॉन्स हैं दे कैन मूव, दैट्स व्हाट वी टॉक्ड अबाउट, ठीक है। तो 3 बॉन्ड तो ये बना सकता है, लेकिन अगर ये 3s का एक इलेक्ट्रॉन डी के अंदर ट्रांसफर हो जाए, ठीक है, तो इसमें बन जाते हैं 5 पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स, ठीक है। तो 3 बॉन्ड तो ये बना सकता है, लेकिन ये 5 बॉन्ड भी बना सकता है, ठीक है। जस्ट रिवाइजिंग अगेन, ये देखो 3d टोटली खाली था उसका, तो एक्साइटेड स्टेट में शिफ्ट हो गए ना इलेक्ट्रॉन्स, तो भी 5 पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स है, नाउ ही कैन फॉर्म कंपाउंड्स लाइक PCl5। तो ग्रुप 5 के जो एलिमेंट्स होते हैं वो 3 बॉन्ड्स भी बना सकते हैं और 5 भी बना सकते हैं, ऑलवेज रिमेम्बर दैट। अभी देखो एग्जाम्पल है ग्रुप 6 के एलिमेंट की, सल्फर की, सल्फर बना रहे SF6, ठीक है। लेकिन अब सल्फर जो है, अब हमें पता है ग्रुप 6 में है, ग्रुप 6 के आउटर मोस्ट में 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसको 2 शेयर करने चाहिए, राइट। एंड इफ यू लुक एट इट, तो 1 और 2, इसमें 2 ही पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स हैं, ठीक है।
ये बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, दो बॉन्ड ही बना सकता है, ठीक है, लेकिन ये दो के अलावा भी बना सकता है, क्योंकि जब ये एनर्जी गेन करेगा तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ जा सकता है, अगर इसका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ चला जाएगा तो कितने ऑर्बिटल, कितने पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स हो गए, चार, तो अब ये चार बॉन्ड बना सकता है, और अगर ये थ्री एस में से भी एक और इलेक्ट्रॉन चला जाए यहाँ पे, तो अब कितने हो गए पार्शियली फिल्ड, अब छह हो गए, तो ये छह बॉन्ड ही बना सकता है, तो सल्फर दो बॉन्ड ही बना सकता है, चार भी बना सकता है और छह भी बना सकता है, ओके। इस तरह ग्रुप सिक्स के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो दो बॉन्ड ही बना सकते हैं, चार भी बना सकते हैं और छह भी बना सकते हैं। हम अक्सर देखते हैं कि एक एलिमेंट एक कंडीशन में रिएक्ट करके कुछ और बना रहा होता है, वही एलिमेंट एक और कंडीशन में रिएक्ट करके कुछ और बना रहा होता है। इट्स ऑल अबाउट द इलेक्ट्रॉन्स के वो कितने एक्साइटेड है, ठीक है, तो दो बॉन्ड ही बना सकते हैं ग्रुप सिक्स के, चार बॉन्ड भी बना सकते हैं और छह भी बना सकते हैं, ठीक है। इट्स जस्ट दैट एक ही शेल में इलेक्ट्रॉन्स मूव कर सकते हैं, एंड दिस होल्ड्स ट्रू फॉर ऑल ग्रुप सिक्स एलिमेंट्स और ग्रुप 16 एलिमेंट्स, सल्फर के अलावा जितने और होंगे, दे कैन ऑल्सो फॉर्म 2, 4 एंड 6 बॉन्ड्स, ऑलवेज नो दिस। ये वो एग्जाम्पल रीइंफोर्स कर रहे हैं दोबारा, ये ग्राउंड स्टेट थी, ये एक्साइटेड स्टेट थी, सारे इलेक्ट्रॉन्स ये पार्शियली फिल्ड में चले गए, तो एक दो तीन चार पांच छह भी बना सकते हैं, और इसके बाद फ्लोरीन आके लग गए यहाँ पे, फ्लोरीन के ने एक शेयर करना होता है तो ये SF6 बन जाता है। जो एक और एग्जांपल लेते हैं क्लोरीन की, होता है ग्रुप 7 में, यानी कि 17 में, अब हमें पता है ग्रुप 17 के एलिमेंट्स जो थे वो लेवल से हमने पढ़ा था कि दे आर गोइंग टू शेयर वन इलेक्ट्रॉन टू कंप्लीट देयर आउटर मोस्ट शेल, एंड इफ यू लुक एट इट दैट्स ट्रू, इट हैज वन पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल, तो यहाँ आके एक इलेक्ट्रॉन ओवरलैप कर जाएगा, तो फेयर इनफ HCl बन जाता है, एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा क्लोरीन, बट वी फॉरगेट अबाउट, बट अब हम ए लेवल्स में हम ये डिस्कस करेंगे, इसका 3D पूरा खाली पड़ा हुआ है, इसके पांच ऑर्बिटल्स हैं, तीन चार और पांच, ठीक है, ये तो एक बॉन्ड तो ये बना सकता है, फेयर इनाफ, लेकिन अगर ये 3p के दो और ये जो ये वाला है, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाए, ठीक है, तो कितने पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स हो गए, तीन, तो ये तीन बॉन्ड ही बना सकता है, ठीक है, यहाँ से भी अगर एक और इलेक्ट्रॉन आ जाए अब ये पांच भी बना सकता है, और अगर यहां से भी आ जाए तो ये सात भी बना सकता है, बात समझ आ रही है, तो ये एक भी बना सकता है, तीन भी बना सकता है, पांच भी बना सकता, सात भी बना सकता है, ग्रुप 17 के एलिमेंट्स है, ग्रुप 7 के एलिमेंट्स कैन फॉर्म वन बॉन्ड, थ्री बॉन्ड, फाइव बॉन्ड और इवन सेवन बॉन्ड। नाउ यू नीड टू सी वन थिंग हियर कि एक्चुअली में जो हमने ओ लेवल में पढ़ा था कि ऑक्टेट पूरा करना है, ये करना है, वो करना है, आउटर मोस्ट शेल पूरा करना है, इट्स नॉट अबाउट दैट। इफ यू सी आउटर मोस्ट शेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक एटम वो सारे के सारे इन्वॉल्व कर सकता है बॉन्डिंग में, एज यू कैन सी हियर, अब 3s में से भी आ रहा है इलेक्ट्रॉन, 3p में से भी आ रहा है, ओके, तो लास्ट शेल के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, एक एटम वो सब शेयर कर सकता है डिफरेंट कॉम्बिनेशन में, इसमें ग्रुप 6 में 2, 4, 6 के उसमें शेयर कर रहा था, और ग्रुप 17 में 1 करेगा या 3 करेगा या 5 करेगा या 7 करेगा, दैट्स हाउ इट वर्क्स, ओके। अगर यहां तक समझ नहीं आया तो गो बैक टू द फर्स्ट एग्जांपल और दोबारा खुद अटेम्प्ट करो, समझ में आ जाएगा, नो प्रॉब्लम, कोई मसला नहीं होगा इंशाल्लाह। ओके, सो नाउ वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, एंड जस्ट मेक श्योर दैट यू एब्सोल्युटली अंडरस्टैंड द प्रीवियस टॉपिक सो दैट यू कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन। ओके, सो द टॉपिक, द टॉकिंग पॉइंट हियर इज दैट वी जस्ट सॉ के डिफरेंट एटम्स के ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं और बॉन्ड्स बना रहे थे, राइट, तो लाइक फॉर एग्जाम्पल मीथेन CH4 वॉज बींग फॉर्म्ड, सो 2p ऑर्बिटल्स ऑफ कार्बन वॉज ओवरलैपिंग विद 1s ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन, बट हाउ इज दैट पॉसिबल, बिकॉज 2p इज एट अ डिफरेंट एनर्जी, 1s इज एट अ डिफरेंट एनर्जी, हाउ इज एग्जैक्टली इज इट पॉसिबल फॉर देम टू ओवरलैप, हाउ कैन एटॉमिक ऑर्बिटल्स ओवरलैप टू फॉर्म अ सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर इफ दे ऑल आर एट डिफरेंट एनर्जी लेवल्स, that's what is written here that methane forms a symmetrical tetrahedral structure even though p orbitals in the carbon overlap with the s orbitals of hydrogen atom, so how is it forming a tetrahedral structure, so the basically the, so the answer lies in a process that is known as hybridization. What is hybridization? Hybridization is while bonding jo orbitals hote hain wo apni energy redistribute kar lete hain such that सबके पास सेम एनर्जी हो जाए, लेट से
मैं हूं और मैं और मेरे तीन दोस्त जो हैं वो कहीं जा रहे हैं, और हम सबके पास डिफरेंट पैसे हैं, ठीक है। तो जिसके पास ज्यादा पैसे हैं वो हायर एनर्जी पे, जिसके पास कम पैसे हैं वो लेट से लोअर एनर्जी पे। तो हम सारे लोग की एनर्जी डिफरेंट होने की वजह से हमने सबने खाना खाना है, वी ऑल आर हंग्री, राइट। तो इसकी वजह से हम एक जगह बैठ के खाना नहीं खा सकते, क्योंकि मे बी वट जिसके पास ज्यादा पैसे हैं वो कहीं और खाना चाहता है, जिसके पास कम पैसे हैं वो कहीं और खाएगा, डिपेंडिंग ऑन द अमाउंट ऑफ मनी दैट पर्सन हैज। तो वो लोग क्या करेंगे? हाइब्रिडाइजेशन क्या है? हाइब्रिडाइजेशन ये है कि वो चारों लोग, यानी हम चारों दोस्त इकट्ठे हुए, हमने सारे पैसे पूलिंग किए और सबके पास इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। सबके पास जो है ना वो 100-100 रुपए हो गए, ठीक है। तो बेसिकली हम सबके पास सेम पैसे हो गए। इसी तरह से हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है कि डिफरेंट ऑर्बिटल डिफरेंट एनर्जी में है, तो ऑर्बिटल्स जो हैं वो अपनी एनर्जी को इस तरह से रिडिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं कि सब ऑर्बिटल सेम एनर्जी पे आ जाते हैं। इट्स बेसिकली रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी दैट फॉर्म्स डी जनरेट ऑर्बिटल्स। देर आर ऑर्बिटल दैट इज ऑन डी जनरेट और हाइब्रिड ऑर्बिटल, दीज आर द ऑर्बिटल्स विच हैव सेम एनर्जी, ओके। तो दिस प्रोसेस इज नोन एज हाइब्रिडाइजेशन। इफ यू जस्ट गो थ्रू द डेफिनेशन हियर, हाइब्रिडाइजेशन इज रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल्स टू गिव ऑर्बिटल्स ऑफ इक्विवेलेंट एनर्जी। ये जो इक्विवेलेंट एनर्जी के ऑर्बिटल्स होते हैं इनको हम हाइब्रिड ऑर्बिटल्स भी कहते हैं और डीजेनरेट ऑर्बिटल्स भी कहते हैं, ओके। अभी देखो ये 2p का था, ये 2s के इलेक्ट्रॉन्स थे, इनकी एनर्जी हमने सेम कर दी, ये हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन गए, ठीक है। ये sp3 को इग्नोर करोगे, द पॉइंट इज कि सारे एक एनर्जी पे आ गए। हाइब्रिडाइजेशन की टाइप्स होती हैं। सबसे पहले आती है हमारी sp3। sp3 हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है कि एक s और 3p ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं, ठीक है, और चार एक जैसी एनर्जी का ऑर्बिटल्स बना देते हैं, चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाते हैं, ठीक है। एक s और 3p ऑर्बिटल्स जब ओवरलैप करेंगे, बिल्कुल एक s और 3p ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं और चार एक जैसी एनर्जी का ऑर्बिटल्स बना देते हैं, ठीक है। तो बेसिकली अपनी आइडेंटिटी लूज कर लेते हैं, वो ना एस रहते हैं ना पी रहते हैं, ठीक है। उन ऑर्बिटल्स का हम नाम, उनका नाम ही ये कर देते हैं कि वो sp3 ऑर्बिटल्स, उनका नाम ही हमने क्या कर दिया, sp3। एक एस और 3p ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं, एक ये हाइब्रिडाइजेशन होती है, डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। दूसरी होती है sp2। sp2 में एक एस और 2p ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं, तो टोटल कितने ऑर्बिटल्स बनेंगे जब एक एस और 2p करेंगे, टोटल तीन है, तो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनते हैं। जब तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनते हैं, वी कॉल दीज थ्री हाइब्रिड ऑर्बिटल sp2 ऑर्बिटल्स। दे हैव लॉस्ट देयर आइडेंटिटी, दे आर नॉट एस नॉट पी, नाउ दे आर कॉल्ड sp2, लाइक ऊपर दे वर कॉल्ड sp3। एंड द थर्ड वन इज नोन एज sp हाइब्रिडाइजेशन। हियर वन एस एंड वन पी ऑर्बिटल ओवरलैप टू फॉर्म टू हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, टू हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, एंड दे आर नोन एज sp, ओके। ओके, तो सबसे पहले हमारे पास आती है sp3 हाइब्रिडाइजेशन। दिस इज sp3 हाइब्रिडाइजेशन। sp3 हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है? व्हेन वन एस ऑर्बिटल एंड 3p ऑर्बिटल्स बिलोंगिंग टू द सेम शेल ऑफ एन एटम मिक्स टुगेदर टू फॉर्म 4d जनरेट, यानी कि सेम एनर्जी के sp3 ऑर्बिटल्स। इसको हम क्या कहते हैं? sp3 हाइब्रिडाइजेशन। वी कॉल दिस sp3 हाइब्रिडाइजेशन, एंड इसका एक और नाम भी होता है, इट्स आल्सो नोन एज टेट्राहीड्रल हाइब्रिडाइजेशन। क्योंकि जिन एटम्स में sp3 हाइब्रिडाइजेशन होती है उनकी शेप टेट्राहीड्रल होगी। शेप्स हम आफ्टर दिस नेक्स्ट दिस इस टॉपिक के बाद हम शेप्स पे डिस्कस करेंगे। नाउ लेट्स फोकस ऑन द हाइब्रिडाइजेशन। जब एक ऐसा 3p ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेंगे तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगी, चार sp3 ऑर्बिटल्स बनेंगे, और वो sp3 का क्या फ्लेवर होगा, वो क्या उन कॉम्पोजिशन होगी, वो जो sp3 ऑर्बिटल बनेगा आपका उसमें 25% s कैरेक्टर होगा और 75% p कैरेक्टर होगा, ठीक है। अभी देखो s है और ये 3p की शेप्स हैं, इन सब ये सब ओवरलैप करके, ठीक है, ये कॉमन एरिया ये वाला बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद इस सबके बलून से बना दिए उसने, ये चार sp3 ऑर्बिटल्स बना दिए। डोंट हैव टू मेक देम, ठीक है, जस्ट अंडरस्टैंड देम प्रॉपरली, ओके। अभी देखो मीथेन में sp3 हाइब्रिडाइजेशन होते, कहाँ से स्टार्ट किया? ग्राउंड स्टेट से, ठीक है, दो बॉन्ड बना सकता था, फिर एक्साइटेड स्टेट में अभी चार बना सकता है, उसके बाद आई हाइब्रिडाइज स्टेट,
ठीक है, इनकी एनर्जी इनकी सेम एनर्जी कर दी, ये सब एक साथ हो गए, ठीक है। अब हाइड्रोजन के आराम से आके यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स ओवरलैप कर जाएंगे। ओके, सो ये चार sp3 ऑर्बिटल्स बन गए, और ये हर ऑर्बिटल की जो कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या होगी? सो 25% एस कैरेक्टर होगा और 75% पी कैरेक्टर होगा। इसके बाद आती है हमारी sp2 हाइब्रिडाइजेशन। व्हाट इज sp2 हाइब्रिडाइजेशन? जब एक एस और दो पी ऑर्बिटल्स मिक्स करेंगे और तीन डी जेनरेट sp2 ऑर्बिटल्स बनाएंगे, ठीक है। इसको हम sp2 हाइब्रिडाइजेशन भी कहते हैं और ट्रिगोनल हाइब्रिडाइजेशन भी कहते हैं इनकी, क्योंकि sp2 हाइब्रिडाइज होते हैं जो एटम्स, उनकी शेप होती है ट्रिगोनल। शेप्स हम नेक्स्ट अभी टॉपिक में हम करेंगे डिटेल से। तो sp2 जो ऑर्बिटल्स होंगे उनमें 33% एस कैरेक्टर होगा एंड 66.6% पी कैरेक्टर होगा। ऑब्वियस ही बात है ना, एक ऐसे और दो पी हैं, तो एस ऑब्वियसली 33% कैरेक्टर एस का होगा और 66.6% पी का होगा, ठीक है। अगर हम तीन दोस्त जा रहे होते और हम तीन अपने पैसे पूल इन करते, ठीक है, तो ऑब्वियसली ना उसी हिसाब से होती ना, मेरी मेरा कंट्रीब्यूशन कितना होता? 33.33%, बाकी का कितना होता? 66.66%, ठीक है। तो पहले हमने एग्जांपल ली मीथेन की, इसमें कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज था। कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज भी होता है, कार्बन sp हाइब्रिडाइज भी होता है, उसके एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। अब अगर कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज है, इसका मतलब है कार्बन का एक एस और दो पी ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर रहे थे। इसका मतलब यह है कार्बन में तीसरा पी ऑर्बिटल भी तो होता है, यानी कि एक पी ऑर्बिटल अनहाइब्रिडाइज रहेगा। लेट्स लुक एट इट। ओके, ये देखो एक एस और दो पी ऑर्बिटल, सॉरी सेकंड शेल था ना, एक एस और दो पी ऑर्बिटल्स ने ओवरलैप कर लिया और ये तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन गए, ये तीन sp2 ऑर्बिटल्स बन गए। एक पी ऑर्बिटल जो था वो तो खाली पड़ा हुआ है, खाली पड़ा ने से मरा दिया कि पार्शियली फिल्ड है, वो अनहाइब्रिडाइज है। एक पी ऑर्बिटल क्या होगा? वो रह जाएगा अनहाइब्रिडाइज, ठीक है, अनहाइब्रिडाइज रह जाएगा। ये वहीं पे जो वर्टिकल होगा ना, ये वर्टिकली ऐसे ही पड़ा होगा। ये जो अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल है, ठीक है, अब ये तो एक कार्बन का है ना, जो दूसरा कार्बन होगा एडजेसेंट वाला कार्बन होगा उसमें भी ये अनहाइब्रिडाइज होगा। तो दोनों कार्बन में ये जो अनहाइब्रिडाइज पड़े होंगे ये आपस में लैटरली ओवरलैप करके क्या बनाते हैं? ये बेसिकली पाई बॉन्ड बनाते हैं। पाई बॉन्ड कौन बनाता है? ये अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल्स। ओके, ये देखें, अब ये sp2, दिस इज इथीन। इथीन है सी डबल बॉन्ड सी, एच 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 और एच, ठीक है। कार्बन के कितने? तीन sp2 ऑर्बिटल्स बने थे ना, ठीक है। एक ने बॉन्ड यहां बना दिया इस कार्बन के साथ। लेट मी हाईलाइट दिस so that you gets clear. तो एक ने बॉन्ड बनाया यहाँ पे, यहाँ पे ये बना दिया इस कार्बन, एक कार्बन की बात कर रहा हूँ, एक ये बना दिया, एक ये बना दिया। ये वो थे जो हाइब्रिडाइज थे, ठीक है ना, तीन हाइब्रिडाइज थे। इस कार्बन का भी ऐसे सीन था, एक ने ये बना दिया जो कॉमन है, एक ये बना दिया और एक ये बना दिया। ये तीन हाइब्रिडाइज जो ऑर्बिटल से sp2 के वो तो यूज हो गए बॉन्डिंग के अंदर। जो एक अनहाइब्रिडाइज रह गया था उसने बेसिकली ये क्या बनाया? उसने बनाया ये पाई बॉन्ड, ये जो बना हुआ है ना ये पाई बॉन्ड, क्योंकि ये दोनों जो कार्बन थे हमारे, इन दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन, इन दोनों के पास एक एक ऑर्बिटल, यहाँ पे वर्टिकल ऑर्बिटल वेला पड़ा हुआ था, तो ये उन्होंने ओवरलैप किया है तभी ये पाई बॉन्ड बना। एज यू कैन सी हियर, ये वर्टिकल ऑर्बिटल से इन्होंने ओवरलैप कर लिया। उसके बाद लास्ट में आती है हमारी sp हाइब्रिडाइजेशन। sp में क्या होगा? एक s और एक p ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा, ठीक है। इसको हम sp हाइब्रिडाइजेशन भी कहते हैं, लीनियर भी कहते हैं, और sp का सिंपल है, एक s और एक p करेगा, दो दो sp ऑर्बिटल्स बनेंगे हाइब्रिड, जिनकी सेम एनर्जी होगी। तो मैंने पहले भी बताया कि कार्बन sp हाइब्रिडाइजेशन भी करता है। अब अगर एक कार्बन जो का एटम जो है वो एक s और एक p ऑर्बिटल ओवरलैप कर रहा होगा, तो उसके दो p जो है ना, दो पी अनहाइब्रिडाइज रह जाएंगे। अभी देखो, अभी नीचे डायग्राम को इग्नोर करना, ऊपर देखो, एक एस और एक पी ऑर्बिटल ने अपनी एनर्जी रीडिस्ट्रीब्यूट की और हाइब्रिडाइज हो गए। ये जो दोनों हैं, अब ये दोनों क्या रह गए? ये अनहाइब्रिडाइज रह गए, बोथ ऑफ देम आर अनहाइब्रिडाइज। ओके, अब ये दोनों क्या हैं? दोनों वर्टिकल हैं। अब ये दोनों क्या बनाएंगे? पाई बॉन्ड्स, ठीक है। इसका मतलब ये है कि इस केस में जहाँ जिन मॉलिक्यूल्स
मॉलिक्यूल्स में, जिन एटम्स में एसपी हाइब्रिडाइजेशन होगी वहां पर ट्रिपल बॉन्ड होगा, एज यू कैन सी, दो एसपी ऑर्बिटल्स से, राइट, सेम एनर्जी के, एक यूज हो गया ये कार्बन का आपस में, ये एग्जांपल किसकी, इथाइन की एग्जांपल है, इसमें कार्बन और कार्बन का ट्रिपल बॉन्ड है और ये हाइड्रोजन, ठीक है। तो जो हाइब्रिडाइज थे वो तो यूज हो गए आपके, कहाँ पे, एक बना दिया, एक ने बना दिया यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड, एक ने बना दिया यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड और एक ने बना दिया यहाँ हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। इसी तरह से इस कार्बन का भी ऐसे ही एक इधर बना दिया सिग्मा बॉन्ड और एक हाइड्रोजन का, जो दो आपके पी ऑर्बिटल्स अनहाइब्रिडाइज थे उन दोनों ने पाई बॉन्ड्स बनाए हैं, एज यू कैन सी, वन पाया बॉन्ड एंड द सेकेंड पाया बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा समराइज कर दूं, अगर आइडेंटिफाई करना हो ना, अगर एक कार्बन में सिर्फ सिंगल बॉन्ड है ना, कार्बन के अराउंड सारे सिंगल बॉन्ड लगे हुए हैं, तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगी और उस कार्बन की शेप होगी टेट्राहीड्रल। अगर एक दो कार्बन के दरम्यान में डबल बॉन्ड है ना, तो दोनों कार्बन क्या होंगे, sp2 हाइब्रिडाइज होंगे, क्योंकि उनको उसका उस केस में एक पी ऑर्बिटल अनहाइब्रिडाइज रह गया था, ठीक है, और शेप होगी ट्रिगोनल। और अगर कहीं कार्बन कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड है ना, तो हाइब्रिडाइजेशन होगी sp, ठीक है, ये याद रखना। एक और तरीका भी होता है एक एटम के अराउंड ना हाइब्रिडाइजेशन फाइंड आउट करने का, ठीक है। अगर किसी एटम का के सम ऑफ अटैच एटम्स और लोन पेयर का सम 4 है, इसका मतलब है वो sp3 होगी, यानी कि अगर आप इस ऑक्सीजन को देखो, लेट मी जस्ट जूम इन अ बिट, अगर इस ऑक्सीजन को देखो तो इसमें दो अटैच्ड एटम्स हैं, एक और दो, ठीक है, और लोन पेयर कितने हैं उस पे, दो, सम कितना है 4, तो ओ जो है हमारा sp3 हाइब्रिडाइज है। इस कार्बन को देखो जो चार अटैच्ड एटम्स हैं और लोन पेयर कोई भी नहीं है, तो सम क्या है, 4, तो क्या होगा sp3, इसको इग्नोर करो, स्केलेटल बना हुआ। और अगर ये अटैच्ड एटम्स और लोन पेयर का सम 3 है, तो वो एटम sp2 हाइब्रिडाइज होगा। अब इस ऑक्सीजन को देखें, एक अटैच्ड एटम ये है उस पे और दो लोन पेयर है, तो 1 + 2 कितना हो गया, सम 3, तो sp2 होगी। इस कार्बन को देखो, एक दो तीन अटैच्ड एटम्स हैं और लोन पेयर कोई भी नहीं है, तो सम क्या हुआ, 3, तो sp2 हाइब्रिडाइजेशन होगी। इस कार्बन को देखें, ये इस कार्बन के साथ अटैच है और ये दो हाइड्रोजन के साथ अटैच, 3 + 0 अगेन 3, sp2 हाइब्रिडाइजेशन। इस नाइट्रोजन को देखें, एक दो दो अटैच एटम्स हैं उस पे और एक लोन पेयर है, तो अगेन सम 3 हो गया, तो sp2 हाइब्रिडाइजेशन। पर sp के केस में अटैच एटम्स और लोन पेयर का सम हो जाता है 2। जैसे कि इस ऑक्सीजन को देखें, अटैच एटम है एक और लोन पेयर है एक, 1 + 1 किसके बराबर है, 2 के, तो ऑक्सीजन क्या होगा, sp। और ये भी आप देख लो, सिंपल तरीका ये है कि कार्बन देखो ट्रिपल बॉन्ड है, जहाँ पे sp होती है ना वहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड होता है, क्योंकि दो पाई बॉन्ड्स बनने हैं, दो आपके ऑर्बिटल्स अनहाइब्रिडाइज हैं। ओके, सो वी आर मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट टॉपिक व्हिच इज द शेप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स। इससे पहले ये हाइब्रिडाइजेशन बिल्कुल क्लियर कर लो, ठीक है। अगर कुछ कंफ्यूजन रह गई है तो यू कैन गो बैक एंड देन वॉच इट अगेन, ओके। और डोंट वरी, इट इज अ लोडेड चैप्टर, बट इसके बाद हम टॉपिकल्स करेंगे ना, तो इंशाल्लाह आपको यू विल गेट प्रॉपर क्लोजर। सो मूविंग टुवर्ड्स आर नेक्स्ट टॉपिक, एंड दिस इज कॉल्ड वेलेंस शेल इलेक्ट्रॉन रिपल्शन थ्योरी, और इट्स ऑल्सो नोन एज VSEPR थ्योरी, ओके। इट स्टेट्स दैट इलेक्ट्रॉन्स अराउंड अ सेंट्रल एटम एक्चुअली टेल्स यू अबाउट द शेप ऑफ द मॉलिक्यूल। इलेक्ट्रॉन्स अराउंड द सेंट्रल एटम, व्हिच मीन फॉर एग्जांपल इफ इट्स मीथेन, इफ यू टॉक अबाउट मीथेन, द सेंट्रल एटम इज कार्बन, तो द सेंट्रल, सो द इलेक्ट्रॉन्स अराउंड द सेंट्रल एटम basically dictates the shape of a molecule. That's what is electron repulsion theory. Why is that? Because electrons जब आसपास होंगे उनमें कुछ repulsion होती है, ठीक है, x जितने ज्यादा होंगे उतनी ज्यादा repulsion होगी। types of electrons पे depend करता है, ठीक है, lone pairs हो सकते हैं, bonding pair हो सकते हैं, तो उनकी उतनी repulsion होती है, उस हिसाब से arrangement होती है atoms की based on the repulsion of electrons around the central atom. इसके बाद 3D अगर आपको स्ट्रक्चर बनाना पड़े, क्योंकि आपका प्लेन जो होता है वो 2D होता है ना, दो एक्सिस होते हैं उस पे, एक्स और वाई, ये उस, ये जो लाइंस हैं, ये जो सॉलिड लाइंस हैं, ये बेसिकली पेज के प्लेन को शो कर रही हैं, ठीक है। लेकिन अब आपने जो दो हाइड्रोजन और दिखाने हैं मीथेन के केस में फॉर एग्जाम्पल,
तो हम उसके लिए एक यूज करते हैं, एक होता है ये डॉटेड वेज और एक होता है सॉलिड वेज। इफ आई हैव टू ड्रॉ इट बाय हैंड यू विल हैव टू डू इट लाइक दिस, द सॉलिड वेज राइट एंड देन देयर इज अ डॉटेड वेज। ओके, इट डजंट मैटर कि आप कौन सा एटम को किधर लगाते हो, ठीक है, जस्ट मेक श्योर कि आपने बस ये डॉटेड और सॉलिड प्रॉपरली लगाना है। आपको ये पता होना चाहिए कि सॉलिड वेज का मतलब क्या है। सॉलिड वेज का मतलब वो वाला प्लेन है जो इट्स कमिंग आउट ऑफ द पेज, यानी कि अगर आप स्क्रीन की तरफ अभी देख रहे हो ना, जैसे मैंने स्क्रीन में से एकदम कुछ निकल के बाहर आ जाए, अगर तो रात को 2 बजे देख रहे हो तो डरना नहीं, बेसिकली अचानक से स्क्रीन में से कुछ बाहर के निकल के आ जाए, उस प्लेन की बात कर रहा हूँ मैं। सॉलिड वेज इज दैट। और डॉटेड वेज क्या है, पीछे की तरफ, कार्बन के जो पीछे पड़ा हुआ, कार्बन के बिल्कुल पीछे जो पेज जा रहा है, यानी कि इनसाइड द पेज। ओके, तो दिस चैप्टर इज ऑल अबाउट, दिस टॉपिक इज ऑल अबाउट रिमेम्बरिंग थिंग्स। तो अगर एक मॉलिक्यूल में एक बॉन्डिंग पेयर है, ठीक है, तो उनकी शेप होगी लीनियर और एंगल होगा 180 डिग्री। जैसे हाइड्रोजन, एज यू कैन सी हाइड्रोजन में एक बॉन्डिंग पेयर है, तो इसकी शेप होगी लीनियर, एंगल होगा 180 डिग्री। अगर बॉन्डिंग पेयर दो हैं तब भी शेप लीनियर होती है और एंगल क्या होता है, 180 डिग्री। जैसे कि ये तो एग्जाम्पल है, राइट, 180 डिग्री। अब इसमें बॉन्डिंग पेयर दो नहीं है, ऑब्वियसली डबल बॉन्ड है, बट हम शेप्स के केस में डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड को एक ही जैसा कंसिडर करते हैं, ठीक है। डबल बॉन्ड इज द सेम थिंग एज सिंगल बॉन्ड, दिस प्रीटी मच मीन्स लाइक दिस, इस वजह इनकी शेप्स बराबर है। तो CO2 भी याद रखना कि वो लीनियर होती है और एंगल 180 डिग्री होता है। अगर बॉन्डिंग पेयर तीन हो जाएं तो एंगल हो जाता है 120 डिग्री और शेप हो जाती है ट्रिगोनल प्लेनर। एग्जाम्पल वुड बी BH3 और इवन BF3। ओके, अगर चार बॉन्डिंग पेयर हो तो शेप होती है टेट्राहीड्रल और एंगल होता है 109.5, जैसे कि होता है मीथेन में SP3 हाइब्रिडाइजेशन, याद है, टेट्राहीड्रल शेप होती है और एंगल होता है 109.5। सो एज यू कैन सी मीथेन, एंगल होगा 109.5, शेप होगी टेट्राहीड्रल और दिस कार्बन विल बी SP3 हाइब्रिडाइज। वी टॉक्ड अबाउट SP3 हाइब्रिडाइजेशन बीइंग आल्सो नोन एज टेट्राहीड्रल हाइब्रिडाइजेशन। चार बॉन्डिंग पेयर तक तो बात हो गई, अब लोन पेयर आ गया, तीन बॉन्डिंग पेयर और एक लोन पेयर है। एक लोन पेयर जो है ना, वो एंगल को तकरीबन 2.5 डिग्री रिड्यूस कर देता है, यानी कि जो चार बॉन्डिंग पेयर वाला जो हमारा पीछे मॉलिक्यूल था उसका एंगल था 109.5, तो अगर उसका मैंने एक बॉन्डिंग पेयर कम करके एक लोन पेयर डाल दिया ना, इसका मतलब उसका एंगल 2.5 डिग्री रिड्यूस हो जाएगा। तो देखो 109.5 में से जब मैं 2.5 निकालू तो एक्चुअली आंसर इज 107 डिग्री, सो दैट्स व्हाट द एंगल इज। तो अगर एक एटम में कह रहा हूँ तीन बॉन्डिंग पेयर्स हैं और एक एक लोन पेयर है, मॉलिक्यूल्स ऑफ थ्री बॉन्डिंग पेयर्स एंड वन लोन पेयर, उसकी शेप होती है पिरामिडल और एंगल होता है 107 डिग्री। एग्जाम्पल होगी इसकी अमोनिया। एज यू कैन सी अमोनिया हैज 1, 2 एंड 3 बॉन्डिंग पेयर्स एंड वन लोन पेयर। नाउ इफ यू हैव टू बॉन्डिंग पेयर्स एंड टू लोन पेयर्स, तो एक लोन पेयर और बढ़ गया है तो और एंगल 2.5 डिग्री रिड्यूस हो जाएगा। तो 107 से कहाँ आ जाएगा, 104.5। जैसे जैसे लोन पेयर आते जाते हैं ना तो एंगल डिप्रेस होता जाता है, तो बेसिकली जिस तरह एज यू कैन सी ये देखो भी ये डिप्रेस हो गया एंगल। तो एग्जांपल वुड बी वाटर, ठीक है, H2O, ये दो लोन पेयर हैं और दो बॉन्डिंग पेयर हैं। देखो ये लोन पेयर की वजह से वाटर को ऐसे बनाते हैं, वाटर को हम ऐसे क्यों नहीं बना सकते, Why? इसलिए नहीं बना सकते, ऊपर लोन पेयर बैठे हैं, ये यहाँ पे रिपल्शन कॉज करेंगे तो ये एंगल बेंड हो जाता है, ठीक है। इसी वजह से इस शेप को क्या कहते हैं, इस शेप को बेंट भी कहते हैं और एंगुलर भी कहते हैं इस शेप को। तो अगर मॉलिक्यूल्स में पांच बॉन्डिंग पेयर्स हैं तो उसकी शेप होती है ट्रिगोनल बाय पिरामिडल, ठीक है। एंगल्स दो हो सकते हैं उसमें, 90 भी और 120 भी। एज यू कैन सी दिस दिस सीम्स लाइक 120, कुछ 90 के लग रहे हैं, कुछ क्लियरली 120 के लग रहे हैं। एग्जाम्पल इज PCl5, फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड। एज यू कैन सी ये एंगल 90 का है, ये एंगल 120 का है, ठीक है। ओके, देन द लास्ट वन इज दैट मॉलिक्यूल विद सिक्स बॉन्डिंग पेयर्स दे विल हैव अ ऑक्टाहेड्रल शेप, और उनका एंगल क्या होता है, उन सबके एंगल होता है 90 डिग्री।
एग्जाम्पल होगी SF6, सल्फर हेक्सा फ्लोराइड, जो पीछे भी की थी। एज यू कैन सी दैट, ठीक है, एक सॉलिड वेज और डॉटेड वेज भी शो की हुई है यहाँ पे। अच्छा, जैसे जस्ट टू समराइज, ठीक है, इफ यू जस्ट पॉज द वीडियो एंड लुक एट दिस एंड चेक आउट कि अच्छा इतने बॉन्डिंग पेयर होंगे तो ये शेप ये एंगल, इतने बॉन्डिंग पेयर होंगे तो ये शेप और ये एंगल, इतने बॉन्डिंग इतने लोन पेयर होंगे तो ये शेप ये एंगल एंड एग्जाम्पल। जस्ट पॉज द वीडियो एंड जस्ट ट्राई टू मेमोराइज इट, इट्स जस्ट क्रैमिंग एंड नथिंग एल्स। दिस एंगल इज 104.5, नॉट 105। सो ये हो जाएगा। ओके गाइस, सो नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक एंड दैट इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बेसिक बिल्कुल एक्सप्लेन करूँ तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के एटम की वो पावर होती है जिससे वो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं। इट्स पावर ऑफ एन एटम टू अट्रैक्ट द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो जितना एक एटम छोटा होगा उतनी उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी। यानी कि अगर आप अक्रॉस द पीरियड मूव करते हैं फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, वी ऑलरेडी नो अ फ्यू थिंग्स अबाउट द ट्रेंड्स, राइट। वी ऑलरेडी नो दैट व्हेन वी मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट इन अ पीरियड, एटॉमिक रेडियस छोटा होता है। एटॉमिक रेडियस छोटा होगा तो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स बिकम क्लोजर टू द न्यूक्लियस, तो ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है व्हेन यू मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट बिकॉज द पावर टू अट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन इंक्रीज। एंड व्हेन यू मूव फ्रॉम टॉप टू बॉटम इन अ ग्रुप तो एटॉमिक रेडियस बड़ा हो जाता है, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन गेट फर्दर फ्रॉम द न्यूक्लियस। तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी उस केस में, इट विल गेट डिफिकल्ट फॉर एन एटम टू अट्रैक्ट द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स। और एक और चीज आपको इस बात की समझ आनी चाहिए कि नॉन मेटल आसानी से इलेक्ट्रॉन्स गेन करते हैं, तो ऑटोमेटिकली नॉन मेटल्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मेटल से ज्यादा होगी। यानी कि द लेफ्ट पार्ट ऑफ द पीरियोडिक टेबल विच इज मोस्टली मेटल्स आर गोइंग टू हैव लेसर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एज कम्पेयर टू द राइट साइड ऑफ द periodic table which is the non-metals. Okay, so let's discuss it now. So let's take an example of HCl. You have HCl, right? Now Cl has an electronegativity that's approximately 3 and hydrogen has an electronegativity which is approximately 2.1. Electronegativity ka ek scale hota hai, isko hum kehte hain Pauling scale. We call that a Pauling scale. Usko yaad nahi rakhna, बस जस्ट ये याद रखो कि जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यूज हैं वो 0 से 4 तक हम गेज करते हैं, 4 बीइंग मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एंड 0 बीइंग लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव। अब क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है 3, हाइड्रोजन की है 2.1, तो ऑटोमेटिकली क्लोरीन हैज मोर पावर टू अट्रैक्ट द शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो कि आउटर मोस्ट वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि जो इनका इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर्ड है इट्स गोइंग टू मूव टूवर्ड्स क्लोरीन। तो इसको आपको क्लोरीन की तरफ बनाना पड़ेगा क्योंकि क्लोरीन की तरफ गया होगा ये इलेक्ट्रॉन पेयर, ओके, बिकॉज क्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। जब ये क्लोरीन की तरफ जाएगा इलेक्ट्रॉन पेयर तो क्लोरीन के ऊपर एक चार्ज आ जाएगा, पार्शियल नेगेटिव चार्ज, और हाइड्रोजन पे ऑल्टरनेटिवली एक चार्ज आ जाएगा दैट इज कॉल्ड पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। भाई पार्शियल कंप्लीटली नेगेटिव या कंप्लीटली पॉजिटिव चार्ज तब आता है जब इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर होते हैं। वी आर टॉकिंग अबाउट कोवेलेंट बॉन्डिंग हियर, तो कोवेलेंट बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन शेयर हुए होते हैं, ठीक है। इट्स जस्ट दैट कि क्लोरीन की तरफ वो ज्यादा गए हुए हैं, ठीक है। ये जो सिचुएशन बनी है, ये जो एक मॉलिक्यूल बना है विद स्प्लिट चार्ज, तो बेसिकली क्या हुआ है, अ मॉलिक्यूल विद स्प्लिट चार्जेस फॉर्म। एक मॉलिक्यूल है उसके ऊपर दो चार्जेस हैं, बेसिकली उसके दो एंड्स हैं, और अगर मैं इसको रीफ्रेस करूँ तो उसके दो पोल्स हैं, एक पॉजिटिव पोल और एक नेगेटिव पोल। इट्स अ मॉलिक्यूल विद स्प्लिट चार्ज एंड दिस इज नोन एज अ डाइपोल। इस मॉलिक्यूल में डाइपोल बन गया, इसका एक पॉजिटिव पोल बन गया और एक इसका नेगेटिव पोल बन गया, वी कॉल दिस अ डाइपोल। तो जब डाइपोल बन जाता है, जब ये वाली सिचुएशन है हमारी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एक तरफ ज्यादा पुल हुआ हुआ है, तो बेसिकली व्हाट इज हैपनिंग इज इट्स हैपनिंग दैट देयर इज एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इट इज एसिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल मतलब अनइक्वल, एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन एक तरफ ज्यादा गए हुए हैं, ठीक है। जब किसी बॉन्ड में ऐसा होता है, जैसे आपको नजर आ रहा है इस बॉन्ड में ऐसा हो रहा है, हाँ
हम कहते हैं कि ये बॉन्ड क्या हो गया, ये बॉन्ड पोलर हो गया, ये बॉन्ड पोलराइज हो गया, ये बॉन्ड पोलर हो गया। पोलर बॉन्ड्स वो होते हैं जब देर इज एन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, और जिसके पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है वो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ पुल कर लेता है, इस वजह से डाइपोल बन जाता है। ऐसे बॉन्ड्स को हम क्या कहते हैं, पोलर बॉन्ड्स। तो नॉन पोलर बॉन्ड्स क्या, नॉन पोलर बॉन्ड्स होंगे बेसिकली जब आपका डायपोल नहीं बनेगा, और डायपोल कब नहीं बनेगा, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कोई डिफरेंस नहीं है। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कब नहीं होगा, जब एक जैसे एटम्स होंगे, लेट से हाइड्रोजन एटम्स है या क्लोरीन एटम्स है, लेट से सीएल और सीएल, सीएल टू है, तो देयर इज नो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिकॉज बोथ हैव इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इक्वल टू 3, राइट। दोनों सेम एटम्स है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस नहीं होगा, तो इलेक्ट्रॉन पेयर विल बी राइट एट द सेंटर। तो सच बॉन्ड्स आर कॉल्ड नॉन पोलर बॉन्ड्स बिकॉज कोई डायपोल ही नहीं बनेगा इस पे, ना पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा ना नेगेटिव चार्ज आएगा, देयर विल बी नो डायपोल फॉर्म, ठीक है। सो दस सच बॉन्ड्स आर नोन एज नॉन पोलर बॉन्ड। एज यू कैन सी हियर बोथ हैव द सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, दे आर सेम एटम, सो देयर इज नो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, सो देयर इज नो डायपोल फॉर्म। चलो बात करते हैं पोलर और नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स की। अब अक्सर बच्चे जो हैं वो खुद डेफिनेशन बनाने की कोशिश करते हैं कि अच्छा जिन मॉलिक्यूल्स में पोलर बॉन्ड्स होंगे वो पोलर मॉलिक्यूल्स होंगे, और जिन मॉलिक्यूल्स में नॉन पोलर बॉन्ड्स होंगे वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स होंगे, है ना। बट दैट्स नॉट ट्रू। इट इज इंटायरली पॉसिबल कि एक मॉलिक्यूल के अंदर सारे बॉन्ड्स पोलर हैं लेकिन वो मॉलिक्यूल इटसेल्फ नॉन पोलर होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको पोलर चीज को देखना पड़ेगा। देखो हमको हमें कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा पोलैरिटी का। पोलैरिटी क्या होती है? पोलैरिटी होती है व्हेन देयर इज एन एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, तभी पोलर बॉन्ड बनता है ना। तो व्हेन वी टॉकिंग अबाउट मॉलिक्यूल्स ना, तो हमें उस मॉलिक्यूल पे एक्सटेंड करना है। एक पोलर मॉलिक्यूल तब बनेगा जब इलेक्ट्रॉन्स की एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है विद इन अ मॉलिक्यूल, ठीक है। और नॉन पोलर मॉलिक्यूल तब बनेगा व्हेन देयर इज असिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द होल मॉलिक्यूल। विल नॉट टॉक अबाउट वन बॉन्ड, विल टॉक अबाउट द होल मॉलिक्यूल। ओके नाउ ये देखो, फॉर एग्जाम्पल आई हैव अ कंपाउंड विच इज सी सी एल फोर। आई हैव अ कंपाउंड सी सी एल फोर, राइट। ओके नाउ वी नो के सी सी एल बॉन्ड जो होगा वो इट्स गोइंग टू बी पोलर बॉन्ड, क्योंकि कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है, क्लोरीन की ज्यादा होती है, तो क्लोरीन की तरफ इलेक्ट्रॉन्स पुल होंगे। तो क्या सीन चल रहा होगा, ये क्लोरीन इस तरफ पुल कर रहा होगा इलेक्ट्रॉन, ये क्लोरीन इस तरफ पुल कर रहा होगा, ये क्लोरीन इस तरफ पुल कर रहा होगा, ये क्लोरीन इस तरफ पुल कर रहा होगा। ऑल द बॉन्ड्स आर पोलर बट द मॉलिक्यूल इटसेल्फ इज नॉन पोलर। व्हाई? बिकॉज इलेक्ट्रॉन्स आर बीइंग पुल्ड टू ऑल साइड्स, देयर इज सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इफ यू लुक हियर देयर इज अ सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन्स किसी एक तरफ मूव नहीं कर रहे, इलेक्ट्रॉन्स हर तरफ मूव कर रहे हैं। तो ऐसे केस में क्या होता है, ऐसे केस में होता है डाइपोल बनते तो हैं बट दे कैंसिल ईच अदर आउट। तो ये एक्सप्लेनेशन में हमें लिखना होता है कि डाइपोल्स कैंसिल ईच अदर आउट। व्हाई इज इट अ नॉन पोलर मॉलिक्यूल? बिकॉज डाइपोल्स कैंसिल ईच अदर्स अफेक्ट। ओके so as you can see there are three polar molecules here, there's HCl, यहाँ पे देखें आप तो क्लोरीन की तरफ इलेक्ट्रॉन पुल हो रहे हैं, तो अगेन एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, सो इट्स अ पोलर मॉलिक्यूल। NH3, नाइट्रोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, सो ऑब्वियसली सारे इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन की तरफ जा रहे हैं, सो इट्स एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन अगेन, सो मॉलिक्यूल इज पोलर। इधर देखें आप तो क्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ से सारे इलेक्ट्रॉन सब के सब क्लोरीन की तरफ जाएंगे। ओके सो दिस इज ऑल्सो पोलर मॉलिक्यूल। नाउ इफ यू लुक एट नॉन पोलर मॉलिक्यूल, सो नॉन पोलर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल होते हैं, उनमें चार्ज जो होता है वो सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट होता है, इलेक्ट्रॉन सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। इफ यू लुक एट दीज टू एग्जाम्पल, CCl4 मैंने बनाई भी थी, बोरॉन ट्राइफ्लोराइड, तो इलेक्ट्रॉन्स हर तरफ से पुल हो रहे हैं, तो डायपोल्स एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देते हैं, तो दैट्स बेसिकली अ नॉन पोलर मॉलिक्यूल। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन पोलैरिटी एंड रिएक्टिविटी। ऑब्वियसली बात है, जो चीज ज्यादा पोलर होगी वो ज्यादा रिएक्टिव होगी, ठीक है। पॉजिटिव और नेगेटिव एंड जब बन जाएंगे एक मॉलिक्यूल पे,
there is an asymmetrical distribution of electrons, so automatically there is going to develop certain ends are going to develop positive charge, certain end is going to develop a negative charge. So obviously species के लिए attack करना आसान हो जाता है polar चीजों को, ठीक है? तो इस वजह से फॉर एग्जाम्पल दो आपके कंपाउंड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, इस तरफ लेट से आपके पास नाइट्रोजन गैस है, तो तीनों दोनों में ट्रिपल बॉन्ड है, ठीक है? दोनों के ट्रिपल बॉन्ड इक्वली स्ट्रॉन्ग है, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड जो होती है इट इज मोर रिएक्टिव. और ये क्यों ज्यादा रिएक्टिव होती है? क्योंकि ये पोलर होता है, ये मॉलिक्यूल इटसेल्फ पोलर होता है. कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव होता है, ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव होता है. ये आपका नॉन पोलर है, इस वजह से ये रिएक्टिव नहीं होता, ठीक है? तो पोलर कंपाउंड विल बी मोर रिएक्टिव बिकॉज यहाँ पे चीजों का अटैक करना आसान है. तो मतलब अगर सेंट पे अटैक करना है तो कोई भी नेगेटिव चीज आके यहाँ पे अटैक कर सकती है, अगर सेंट पे अटैक करना है तो कोई पॉजिटिव चीज यहाँ पे आके अटैक कर सकती है, ठीक है? तो पोलैरिटी एंड रिएक्टिविटी आर क्लोजली लिंक्ड. अनदर थिंग दैट यू नीड टू नो, जो कि मैंने रिसेंटली ऑब्जेक्टिव में देखा है, दैट इज समथिंग नोन एज डाइपोल मोमेंट. इज समथिंग दैट इज नोन एज डाइपोल मोमेंट. लेट्स टॉक अबाउट दैट. कोई ऑफ कॉन्सेप्ट नहीं है, हमने पढ़ा ही हुआ है. डाइपोल मोमेंट इज बेसिकली द मेजर ऑफ पोलैरिटी, कि एक मॉलिक्यूल के अंदर कितनी पोलैरिटी है, दैट इज बेसिकली डाइपोल मोमेंट. ठीक है, पोलैरिटी क्या होती है? कितनी एसिमेट्री है इन टर्म्स ऑफ चार्ज. ओके, पोलैरिटी क्या होती है? एसिमेट्री की डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. और डाइपोल मोमेंट क्या होगा? मेजर ऑफ पोलैरिटी. जिस तरह हीट को क्वांटिफाई करते हैं हम टेम्परेचर के थ्रू, तो पोलैरिटी को हम क्वांटिफाई करेंगे डाइपोल मोमेंट के थ्रू. जिस मॉलिक्यूल में पोलैरिटी ज्यादा होगी तो बेसिकली उसका डाइपोल मोमेंट ज्यादा है, और जिसकी पोलैरिटी कम होगी उसका डाइपोल मोमेंट कम है. तो हम जब क्वेश्चंस भी करेंगे तो उसमें कवर हो जाएगा. इसके अलावा यू नीड टू अंडरस्टैंड अनदर थिंग अबाउट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक्चुअली हेल्प्स यू इन इन एस्टिमेटिंग के दो एटम्स के दरमियान में बॉन्ड आयोनिक होगा या कोवेलेंट होगा. देखो, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस बहुत ज्यादा है तो फिर इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं होते, ठीक है? इलेक्ट्रॉन फिर खींच लिया जाता है, फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं. अगर एक आइटम बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और एक आइटम बहुत कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फिर इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं होता. जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है वो इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है अपनी तरफ, तो दैट विल बी अ ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड वन थिंग, इफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का जो डिफरेंस है, इफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इज ग्रेटर देन टू, तो जो बॉन्ड बनेगा वो आयोनिक बनेगा. एंड इफ इट्स लेस देन टू, जो बॉन्ड बनेगा वो कोवेलेंट बनेगा, ठीक है? अगर दो एटम्स में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस, फॉर एग्जांपल अगर NaCl है, आयोनिक कंपाउंड है, तो Na और Cl के अंदर दो से ज्यादा होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस. अगर आप जाके अभी देखो पॉलिंग स्केल पे, देखो सोडियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है और क्लोरीन की क्या है, इट विल बी ग्रेटर देन टू. दैट्स व्हाई द बॉन्ड दैट इज फॉर्मड इज आयोनिक. सो बेसिकली द डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कैन बी used to determine whether a bond that is going to be formed between two elements is going to be ionic or covalent. So this is going to be our last topic, and that is intermolecular forces. Yaad rahe ki ye char panch major topics humne abhi tak kiye hain. There is sigma pi bond wala topic jo tha wo, uske baad we talk about hybridization, shapes of molecules, and then this electronegativity. In sab ke questions aate hain past papers ke andar. ठीक है, एंड नाउ द लास्ट टॉपिक इज इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस. सो लेट्स डिस्कस दैट. फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस एंड इंट्रामॉलिक्यूलर फोर्सेस. इंट्रा मींस विद इन मॉलिक्यूल, यानी से इंट्रामॉलिक्यूलर ना, इंट्रा का मतलब होता है विद इन मॉलिक्यूल. और मॉलिक्यूल्स के अंदर कौन से फोर्सेज होते हैं? दैट्स वी आर बेसिकली टॉकिंग अबाउट बॉन्ड्स, टॉकिंग अबाउट केमिकल बॉन्ड्स, नॉट जेम्स बॉन्ड. ओके, केमिकल बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं. जब इंटरमॉलिक्यूलर की बात करते हैं तो बेसिकली वी आर टॉकिंग अबाउट बिटवीन मॉलिक्यूल्स. तो ऑब्वियसली बात है, हमें ऑलरेडी पता है केमिकल बॉन्ड्स आर स्ट्रॉन्गर देन इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस. सो इंट्रामॉलिक्यूलर फोर्सेस आर ऑलवेज स्ट्रॉन्गर देन इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस. ओके, तो हमारे पास दो फोर्सेज हैं, मेजर फोर्सेज जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज जो हमने पढ़नी है. इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज वो हमने दो पढ़नी है. वन इज नोन एज वैंडरवाल्स फोर्सेस, VDW इज वैंडरवाल्स, एंड द अदर वन इज हाइड्रोजन बॉन्डिंग. जस्ट इग्नोर द अबव हेडिंग, ओके? एंड द नेक्स्ट वन इज हाइड्रोजन बॉन्डिंग. ये दो हमने पढ़नी.
रिमेम्बर ये बॉन्डिंग का वर्ड यूज हो रहा है, बट दिस इज नॉट अ केमिकल बॉन्ड, इंटरमोलिक्यूलर फोर्स है। और वेंडरवॉल्स भी ना दो तरह की होती है, देर आर वेंडरवॉल फोर्सेज ड्यू टू इंड्यूस डाइपोल्स, ड्यू टू इंड्यूस डाइपोल्स, एंड देर आर वेंडरवॉल फोर्सेज ड्यू टू परमानेंट डाइपोल्स। तो ये करके दोनों डिस्कस करते हैं। लेट्स टॉक अबाउट वेंडरवॉल्स ड्यू टू इंड्यूस डाइपोल्स फर्स्ट। तो इनका नाम टेम्प्रेरी डाइपोल भी होता है, इंड्यूस भी होता है, इंस्टेंटेनियस भी होता है, एक ही बात है। अब ऑब्वियस ही बात है, इंड्यूस डाइपोल का क्या मतलब है, टेम्प्रेरी है ना। अब टेम्प्रेरी डाइपोल किस में बने हैं, हमें ऑलरेडी पता है पोलर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनमें तो परमानेंट डाइपोल बनता है ना, वो हमेशा के लिए स्प्रेड चार्ज बन जाता है। तो जो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं ना उनके ऊपर भी डाइपोल बनता है, लेकिन वो डाइपोल क्या होता है, टेम्प्रेरी। तो ये फोर्सेस सिर्फ और सिर्फ नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स में एग्जिस्ट करेंगे, ठीक है, बिकॉज पोलर मॉलिक्यूल्स में परमानेंट डाइपोल्स होते हैं, ठीक है। टेम्प्रेरी डाइपोल क्या होता है, टेम्प्रेरी डाइपोल कब बनता है, टेम्प्रेरी डाइपोल बनता है जब इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन जो है ना सिर्फ थोड़ी देर के लिए एसिमेट्रिकल होती है। डाइपोल वैसे कब बनता है, डाइपोल बनता ही तब है जब इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन एसिमेट्रिकल हो जाती है ना। तो टेम्प्रेरी डाइपोल कब बनेगा, जब एसिमेट्रिकल होगी डिस्ट्रीब्यूशन लेकिन सिर्फ एक थोड़े से मोमेंट के लिए होगी, जस्ट फॉर अ मोमेंट इट विल हैपन। लेट्स लुक एट अ डायग्राम। यू सी ये हीलियम की डायग्राम है, हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये न्यूक्लियस है उसका, लेट्स से ये दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, ये फ्लोट कर रहे हैं उसके अराउंड, ये फ्रेम वन में ऐसे हैं, फ्रेम टू में ऐसे, फ्रेम थ्री में क्या हुआ, ये दोनों एक तरफ इकट्ठे हो गए, जस्ट वैसे ही एक मोमेंट में एक जगह पे इकट्ठे हो गए, तो वहां पे इमीडिएटली डेवलप हो गए, जिस तरफ इलेक्ट्रॉन आ गए उस तरफ पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ गया, और जिस तरफ और ऑपोजिट साइड पे बेसिकली पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब इसके जो आसपास के जो मॉलिक्यूल्स होंगे, आसपास के जो एटम्स होंगे, हीलियम है ना तो एटम की बात करें, आसपास के जो एटम्स होंगे उन पे इस ये टेम्प्रेरी डाइपोल बनने का इफेक्ट आएगा, ठीक है। अगर तो इसको लो, ये जो सेंटर वाला है, ये मेरा सेंटर वाला है, ठीक है। अब ये जो नेगेटिव एंड है ना, ठीक है, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो एडजेसेंट एटम होगा ये वाला, इसके इलेक्ट्रॉन्स को ऑटोमेटिकली रिपेल करके दूसरी साइड पे भेज देगा, इसने दूसरी साइड पे भेज दिया, तो ऑटोमेटिकली जो साथ वाला एटम होगा उसके ऊपर भी थोड़ी देर के लिए डाइपोल बन जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन उसके लेफ्ट पे चले गए तो उस पर नेगेटिव पार्शियल नेगेटिव लेफ्ट पे आ गया, पार्शियल पॉजिटिव राइट पे आ गया। और ये जो राइट एंड है, ठीक है, पार्शियल पॉजिटिव एंड है, इस तरह से राइट साइड पे भी इसी तरह से ये अफेक्ट कर रहा होगा। तो बेसिकली जो थोड़ी देर के लिए डाइपोल बनेगा ना एक एटम के अंदर, वो एडजेसेंट एटम्स के थ्रू रिपल इफेक्ट कितना आगे जाएगा, ठीक है। तो एक तरफ इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे तो उससे रिपल्शन कॉज करेंगे एडजेसेंट एटम्स के अंदर, तो वहां पे भी डाइपोल बन जाएगा, ठीक है। एक तरफ पॉजिटिव एंड हो गया, एक तरफ पॉजिटिव एंड हो गया तो वो ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, जब इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा तो साथ वाला एटम ये वाला एंड पार्शियल नेगेटिव हो जाएगा, ऑटोमेटिकली दूसरा एंड पार्शियल पॉजिटिव हो जाएगा, और ये फिर आगे अपने एडजेसेंट एटम्स को कर रहे होंगे। हो सकता है कि ये जब ये वाला मॉलिक्यूल जब तक अगले एटम को में डाइपोल इंड्यूस करे तब तक इस एटम का डाइपोल खत्म हो गया, ठीक है, बिकॉज दिस हैपेंस जस्ट फॉर एन इंस्टेंट, ये रिपल इफेक्ट की तरह आगे जाते जाते हैं जाते जाते हैं लेकिन पीछे खत्म हो जाता है। जैसे आप पत्थर मारो ना अगर पानी के अंदर, तो इनिशियल आपका रिपल जो तो पहला रिपल होगा वो खत्म हो जाता है, जब तक आप चौथे पांचवे रिपल पे होते हो पहला रिपल तो आपको नजर भी नहीं आता कि क्रिएट हुआ। तो दैट्स व्हाट हैपेंस, ये रिपल इफेक्ट की तरह आगे जाता है, ठीक है, थोड़ी देर के लिए डायपोल बनते जाते हैं बनते जाते हैं बनते जाते हैं, ओके। उस वजह से फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बिल्ड होती है, ये जो थोड़ी देर के लिए पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव एंड्स बनते हैं ना इनके दरमियान फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बनती हैं, जो कि होती है वैंडरवाल्स ड्यू टू इंड्यूस डाइपोल्स। और ऑटोमेटिकली ये फोर्सेस इतनी ज्यादा होगी स्ट्रांग नहीं होने वाली, क्योंकि तो डाइपोल वैसे ही थोड़ी देर के लिए बन रहा है, लेकिन ये डाइपोल इनकी जो स्ट्रेंथ होगी ना फोर्सेस की फिर भी वेरी करेगी फ्रॉम एन एलिमेंट टू एन एलिमेंट। अगर फॉर एग्जाम्पल हीलियम की जगह मैं आर्गॉन ले लूँ, अब आर्गॉन में जो है वो आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग 18 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। अब जब इसके अंदर डाइपोल बनेगा, 18 इलेक्ट्रॉन जब मूव करेंगे इसमें, जब डाइपोल बनेगा टेम्प्रेरी ही हो लेकिन इलेक्ट्रॉन जब एक तरफ जाएंगे तो वो बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिकली जो डाइपोल बनेगा दैट इज गोइंग टू बी स्ट्रॉन्गर। तो यू नीड टू अंडरस्टैंड, तो एज अ रिजल्ट फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो भी बनेंगी वो भी स्ट्रॉन्गर होंगी, ठीक है। तो वैंडरवाल्स फोर्सेज ड्यू टू इंड्यूस्ड टेम्प्रेरी डाइपोल्स दे आर वीक डेफिनेटली, बट व्हाट डू दे डिपेंड ऑन, दे डिपेंड ऑन द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। जितने इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते जाएंगे उतनी डाइपोल स्ट्रांग बनेंगे, जितने डाइपोल स्ट्रांग बनेंगे उतनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपकी स्ट्रॉन्गर होगी, ओके।
Okay, just like getting some facts straight. We studied in O levels in that when relative molecular mass increases, boiling point increases. However, the full truth lies in the fact that with increase in molecular mass, actually number of protons increase along with the electrons. Therefore, stronger van der Waals will be experienced for such elements. Okay, तो so basically O levels हम कह रहे थे ना कि boiling point क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि molecular mass बढ़ रहा है. Molecular mass has nothing directly to do with boiling point. यहाँ पे वो ये कहना चाह रहे हैं. बॉइलिंग पॉइंट का डायरेक्टली लिंक क्या है, बॉइलिंग पॉइंट कब अचीव होता है, जब इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ओवरकम होते हैं. तो बेसिकली बॉइलिंग पॉइंट इज डिपेंडेंट ऑन द स्ट्रेंथ ऑफ इंटरमोलिकुलर फोर्सेस, एंड हियर वी आर टॉकिंग अबाउट वैन डर वाल्स, द टाइप ऑफ इंटरमोलिकुलर फोर्स व्हिच इज वैन डर वाल. एंड वी जस्ट टॉक्ड अबाउट वन थिंग कि वैन डर वाल की फोर्सेस की स्ट्रेंथ किस पर डिपेंड कर रही है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे. तो जब हम ओ लेवल्स में कहते थे ना कि मॉलिकुलर मास बढ़ रहा है तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ रहा है, तो ठीक है मॉलिकुलर मास बढ़ रहा होता था. लेकिन आप ये देखो किस चीज का मॉलिक्यूलर मास बढ़ है, तो बेसिकली मास बढ़ने का मतलब ये है ना, प्रोटॉन्स बढ़ रहे हैं. ठीक है, प्रोटॉन्स बढ़ रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन्स भी बढ़ रहे हैं ना. तो बेसिकली लिंक इलेक्ट्रॉन्स के साथ, कि जब इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते हैं तो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस स्ट्रॉन्गर हो जाती हैं. जब वो स्ट्रॉन्गर हो जाती हैं तो ऑटोमेटिकली बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ जाता है चीजों का. दैट्स व्हाट इट्स सेइंग. ओके, सो वैन डर वाल की जो दूसरी टाइप थी हमारे पास, दैट वाज वैन डर वाल फोर्स ड्यू टू परमानेंट डाइपोल. परमानेंट डाइपोल ऑब्वियसली पोलर मॉलिक्यूल्स में होंगी. ये फोर्सेस किसमें एग्जिस्ट करेंगी, पोलर मॉलिक्यूल्स के अंदर. जैसे इंड्यूस डाइपोल एग्जिस्ट करनी थी नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स में, ये एग्जिस्ट करेंगी पोलर मॉलिक्यूल्स में. HCl है फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे होते हैं परमानेंट डाइपोल. बाकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो वैसे ही एक्ट करेंगी, ये अट्रैक्ट होगा एडजेसेंट जो भी आपका HCl का मॉलिक्यूल होगा उसके पॉजिटिव एंड के साथ, क्लोरीन अट्रैक्ट होगी. हाइड्रोजन जो है वो जो एडजेसेंट सीएल होगा उसके साथ अट्रैक्ट होगा, तो ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट होगी. दिस इज बेसिकली वैन डर वाल्स ड्यू टू परमानेंट डाइपोल. ऑब्वियसली ये भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे ही डिपेंड करेगी. अब द थिंग इज यू कैन नॉट कंपेयर द स्ट्रेंथ ऑफ वैन डर वाल फोर्सेस डायरेक्टली. आप ये नहीं कह सकते कि पोलर मॉलिक्यूल्स की ज्यादा होगी. मतलब इट मेक सेंस कि ठीक है पोलर मॉलिक्यूल जो होंगे दे आर गोइंग टू हैव स्ट्रॉन्गर इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रॉन्गर वैन डर वाल फोर्स, बट दैट इज नॉट ऑलवेज ट्रू. क्योंकि देर आर एट टाइम्स ये भी हो सकता है, लेट्स से मेरे पास एक तरफ HCl है और मेरे पास दूसरी तरफ आयोडीन है. ठीक है, अब HCl जो है इट्स अ पोलर मॉलिक्यूल, राइट. अब इसके अंदर लेकिन इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, 17 और 1, 18 इलेक्ट्रॉन है. ठीक है, आयोडीन के इट्स मच ग्रेटर देन 18 इलेक्ट्रॉन्स. सही है, अब कहने को ये पोलर है और ये नॉन पोलर है, तो आयोडीन की तो वैन डर वाल्स फोर्सेस वीकर होनी चाहिए, बट नहीं होंगी. क्यों? क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन ज्यादा हैं. तो इवेंचुअली जो आपका बेंचमार्क है ना स्ट्रेंथ कंपेयर करने का, दैट इज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. इफ यू वॉन्ट टू कंपेयर द स्ट्रेंथ ऑफ अ वैन डर वाल फोर्स ड्यू टू इंड्यूस डाइपोल वर्सेस परमानेंट डाइपोल, देन यू हैव टू सी के दैट विच मॉलिक्यूल हैज ग्रेटर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. So the molecule with a greater number of electrons is going to have a stronger force of attraction. So iodine may will have stronger van der Waals, even though ये induced dipole की वजह से क्यों है, लेकिन ये stronger होगी. लेकिन अगर दो दो अगर दो molecules के दरमियान electrons same है, ठीक है, अगर आप कोई ऐसी example लेते हैं जिसमें polar molecule और non-polar molecule दोनों के electrons अगर same है, तो उस case में van der Waals due to permanent dipole वाली स्ट्रॉन्गर होगी फोर्स. ठीक है, जस्ट पॉज दिस वीडियो एंड रीड थ्रू द इंफॉर्मेशन आई जस्ट एक्सप्लेन इट. ओके, लेट्स टॉक अबाउट हाइड्रोजन बॉन्डिंग नाउ. दिस इज गोइंग टू बी आवर लास्ट टॉपिक ऑफ दिस रिलेटिवली लॉन्गर वीडियो. आई एम रिपीटिंग अगेन, इट्स अ वेरी लॉन्ग चैप्टर, सो आई वुड रिकमेंड दैट यू ब्रेक इट डाउन एंड ब्रेक दिस वीडियो डाउन into a few settings, not watch it together. Okay, so hydrogen bond, do not confuse it with any type of bonding like ionic, covalent or metallic. It's hydrogen bonding is pretty much an intermolecular force and nothing else. That now let's look at it. अच्छा हुआ ये कि साइंटिस्ट कंपाउंड्स को एक्सप्लोर कर रहे थे, तो उन्होंने देखा कि अच्छा कुछ कंपाउंड्स हैं जो अपने ग्रुप के बाकी जो मेंबर्स हैं उनको फॉलो नहीं कर रहे. तो उन्होंने देखा कि जो ग्रुप 16 के हाइड्राइड्स हैं, यानी कि हाइड्रोजन के कंपाउंड्स ऑफ ग्रुप 16, जैसे ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन का कंपाउंड होता है वाटर, सल्फर के साथ हाइड्रोजन का कंपाउंड होता है हाइड्रोजन सल्फाइड, तो
ये सारे तो एक ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं बॉइलिंग पॉइंट्स का, उन्होंने देखा लेकिन यार ये वाटर जो है इसका बॉइलिंग पॉइंट इतना ज्यादा क्यों आ रहा है। इसी तरह उन्होंने ग्रुप 17 में देखा कि यार हाइड्रोजन फ्लोराइड जो है उसका बॉइलिंग पॉइंट बाकी सबसे बहुत ज्यादा आ रहा है, HCl और HBr वगैरह से। इस तरह उन्होंने देखा यार NH3 जो है ग्रुप 15 में इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आ रहा है एज कम्पेयर टू द हाइड्रोजन कंपाउंड ऑफ द अदर एलिमेंट्स इन ग्रुप 5। तो उन्होंने कहा कि यार अगर इनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आ रहा है इसका मतलब ये है कि इन तीनों मॉलिक्यूल्स में तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डिफरेंट है, ठीक है। और उन्होंने देखा कि इन इन तीनों कंपाउंड में जो एक कॉमन चीज है वो क्या है, हाइड्रोजन। तो उन्होंने इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को नाम दिया हाइड्रोजन बॉन्डिंग का, दैट्स व्हाई हाइड्रोजन बॉन्डिंग को हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहा जा रहा है। सो दैट्स व्हाई दैट्स हाउ बेसिकली इट केम इनटू बीइंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो पहली एग्जांपल देखते हैं वाटर। तो उन्होंने ये एक्सप्लोर किया ये जो वाटर मॉलिक्यूल है फॉर एग्जांपल, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक्चुअली एक्ट कैसे कर रही है, एक्ट ऐसे कर रही है कि जो तीन उन्होंने कंपाउंड्स आइडेंटिफाई किए उनमें से जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, जो उनमें से नेगेटिव जिसको पार्शियल नेगेटिव चार्ज है उसके ऊपर है लोन पेयर्स। उनके ऊपर क्या है, लोन पेयर्स। ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, लोन पेयर्स। तो उन्होंने ये नोटिस किया ये जो लोन पेयर्स है ना ये अट्रैक्ट कर रहे हैं किसको, जो एडजेसेंट वाटर मॉलिक्यूल है उसके हाइड्रोजन को। ये लोन पेयर्स एडजेसेंट हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल को क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। एंड दैट्स व्हाट इज गोइंग ऑन। ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल नेक्स्ट किसी ऑक्सीजन के लोन पेयर के साथ अट्रैक्ट हो रहा होगा, ये वाला हाइड्रोजन मॉलिक्यूल नेक्स्ट किसी ऑक्सीजन के लोन पेयर के साथ अट्रैक्ट हो रहा होगा। तो ये जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बन रही हैं दे कॉल दैट हाइड्रोजन बॉन्डिंग। एज यू कैन सी ऑक्सीजन का लोन पेयर एडजेसेंट वाटर मॉलिक्यूल जो उसके हाइड्रोजन के साथ अट्रैक्ट कर रहा है, और अगेन इसका लोन पेयर हाइड्रोजन से अट्रैक्ट कर रहा है, हाइड्रोजन एडजेसेंट ऑक्सीजन के लोन पेयर के साथ अट्रैक्ट कर रहा है, इनके दरमियान फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बिल्ड हो रही है, इसको हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहते हैं। इसी तरह हाइड्रोजन फ्लोराइड में केस था, हाइड्रोजन फ्लोराइड में भी लोन पेयर्स हैं, राइट। ये लोन पेयर्स अट्रैक्ट हो रहे हैं किसके साथ, हाइड्रोजन आयंस के साथ, हाइड्रोजन आयंस नहीं सॉरी पॉजिटिव एंड्स ऑफ हाइड्रोजन फ्लोराइड व्हिच इज हाइड्रोजन के साथ अट्रैक्ट हो रहे हैं, तो ये क्या बन रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड। ये सिचुएशन अमोनिया के साथ थी। अगेन नाइट्रोजन का लोन पेयर इज गेटिंग अट्रैक्टेड टू द पार्शियली पॉजिटिव हाइड्रोजन ऑफ द नेक्स्ट मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया, और ये हाइड्रोजन भी आगे नाइट्रोजन के साथ कर रहा होगा, ये भी कर रहा होगा, ये भी कर रहा होगा, ये भी कर रहा होगा, बेसिकली दिस गोज ऑन। ओके, सो अब हाइड्रोजन बॉन्ड की हम एक और सिनेरियो डिस्कस करते हैं। तो हाइड्रोजन बॉन्ड का स्ट्रॉन्ग राइट दे बॉइलिंग पॉइंट, जो कंपाउंड हमने आइडेंटिफाई किए हैं दे बॉइलिंग पॉइंट हायर देन द रेस्ट ऑफ देयर पीयर्स, जो उनके बाकी ग्रुप फेलोज हैं उनसे। इसका मतलब ये है ना हाइड्रोजन बॉन्ड आर स्ट्रॉन्ग, सो व्हाई एग्जैक्टली आर दे स्ट्रॉन्ग। अब देखो सिचुएशन ये है, हमारे पास तीन कंपाउंड है वाटर अमोनिया और हाइड्रोजन फ्लोराइड। तो हाइड्रोजन तीन एलिमेंट्स के साथ बॉन्ड करे, अगर आप देखें तो हाइड्रोजन बॉन्ड की बात कर रहा हूँ मैं, ये कोई इंट्रा मॉलिकुलर बॉन्ड नहीं है। तो देर इज नाइट्रोजन, देर इज ऑक्सीजन एंड देर इज फ्लोरिन। तो देर इज समथिंग स्पेशल अबाउट दीज एलिमेंट्स, दीज एलिमेंट्स आर मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स इन द पीरियोडिक टेबल। फ्लोरिन की तो वैसे ही सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरिन की होती है पीरियोडिक टेबल, दे आर मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स इन द पीरियोडिक टेबल, ठीक है। यू शुड नो दिस, क्योंकि अगर आप देखो तो ये आपके पीरियोडिक टेबल में एक्सट्रीम राइट में, एंड वी जस्ट डिस्कस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीजेस फ्रॉम लेफ्ट टू राइट एंड डिक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ठीक है। और ये टॉप टू बॉटम डिक्रीज भी नहीं हो रही ना, क्योंकि ये एक ही पीरियड में, और ये पीरियड टू है, पीरियड वन में तो एलिमेंट्स इतने सिग्निफिकेंट नहीं है क्योंकि हाइड्रोजन और हीलियम एंड दैट्स ऑल। आपके एक्चुअल पीरियड शुरू होता है जो सेकेंड पीरियड है, ठीक है, और सेकेंड पीरियड के स्मॉलेस्ट एलिमेंट्स हैं, मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव इसी वजह से है ना, बिकॉज दे आर स्मॉलेस्ट एलिमेंट्स एंड वी ऑलरेडी नो के अक्रॉस द पीरियड एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होता है। नाउ देयर इज समथिंग अबाउट देम, दे आर मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स व्हिच मींस दे आर गोइंग टू अट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन्स विद मोस्ट फोर्स, ओके। और दूसरी चीज ये है कि बॉन्ड किससे अटैक करें, हाइड्रोजन के साथ, जो कि खुद भी एक बहुत ही छोटा एटम होता है क्योंकि उसके पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, बल्कि वो भी नहीं होता, एक प्रोटॉन होता है बेचारे के पास,
ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन होता है, एक प्रोटॉन होता है, और न्यूट्रॉन होता ही नहीं है उसके पास, H11 की अगर मैं बात करूं। तो ऑल ऑफ दीज एलिमेंट्स आर एक्सट्रीमली स्मॉल, सो दे हैव द पोटेंशियल टू बिकम वेरी क्लोज, दे हैव द पोटेंशियल टू गेट वेरी क्लोज बिकॉज दे आर वेरी स्मॉल, देयर आउटर मोस्ट शेल्स आर गोइंग टू बी वेरी क्लोजर टू द न्यूक्लियस, राइट? सो दे दीज एलिमेंट्स व्हेन दे आर कंबाइंड, दे हैव अ टेंडेंसी टू गेट वेरी क्लोज, और जब बहुत करीब आ जाएंगे तो ऑटोमेटिकली उनको तोड़ना, उनको ब्रेक करना, उनकी फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करना मुश्किल हो जाएगा। तो दैट्स व्हाई हाइड्रोजन बॉन्ड्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग। दैट्स व्हाट आई हैव रिटन हियर, दैट हाइड्रोजन एंड इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स लाइक फ्लोरीन, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन आर एक्सट्रीमली स्मॉल, सो द प्रोटॉन ऑफ हाइड्रोजन एंड द लोन पेयर्स ऑन द इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कैन गेट इनक्रेडिबली क्लोज एंड अपटाइट। दिस इज वाई हाइड्रोजन बॉन्ड्स आर स्ट्रॉन्गर देन अदर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। तो ये एक स्टेटमेंट है जो अब आपने अपने जहन में बिठा लेनी है कि हाइड्रोजन बॉन्ड्स आर स्ट्रॉन्गर देन ऑल अदर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। ऑल अदर हमने पढ़ी कौन सी है, वैन डर वाल्स ही पढ़ी है ना, वैन डर वाल्स की दोनों फोर्सेस से ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है हाइड्रोजन बॉन्ड। क्यों होता है वो रीजन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। और एक चीज हमेशा याद रखनी है आपने कि जब भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपने ड्रॉ करनी है दो मॉलिक्यूल्स के दरम्यान में, ठीक है, तो अब हाइड्रोजन ये एडजेसेंट ऑक्सीजन लुक का जो लोन पेयर है उसके साथ ये हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहे, राइट? ये हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहे ये, और ये हाइड्रोजन जो पीछे कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा था ऑक्सीजन के साथ, जो वाटर मॉलिक्यूल था आपका, ठीक है, इनके दरम्यान एंगल हमेशा 180 डिग्री का होना चाहिए। ओके, फॉर एग्जाम्पल, इफ आई हैव दिस, ओके, ये मेरा लोन पेयर है। अब मैंने ये ऑक्सीजन का ये कोवेलेंट बॉन्ड और हाइड्रोजन बॉन्ड हैज टू बी एट 180 डिग्री एंगल। तो ये जब आप शो करोगे हाइड्रोजन बॉन्ड, तो आप इस तरह से शो करोगे, ठीक है, पार्शियली पॉजिटिव ऑब्वियसली, ये आपने ड्रॉ करना है। आई एम जस्ट ट्राइंग टू कि एंगल जो है ना, इनका एंगल जो है दिस एंगल, ये 180 डिग्री होना चाहिए हमेशा, ये कोवेलेंट बॉन्ड का और हाइड्रोजन बॉन्ड का एंगल, ठीक है। सॉल्युबिलिटी ऑफ वेरियस कंपाउंड इन वाटर। अब देखो पानी के अंदर बहुत सारे कंपाउंड डिजोल्व हो जाते हैं, एक तो ये बात याद रखो पानी के अंदर वो सारे कंपाउंड डिजोल्व हो जाते हैं जिनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जैसा अल्कोहल पानी में डिजोल्व हो जाएगा क्योंकि अल्कोहल में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। अल्कोहल में फिर रिमेंबर तो ये ओ एच ग्रुप होता है, ठीक है, हाइड्रोजन इज बॉन्डेड टू ऑक्सीजन लाइक इन वाटर, सो ऑब्वियसली उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। ये बात याद रखना हाइड्रोजन बॉन्डिंग सिर्फ उन तीन कंपाउंड में नहीं होती, हाइड्रोजन बॉन्डिंग अब ये एस्टेब्लिश कर लो अपने जहन में हर उस कंपाउंड में होगी जिसमें एक ओ एच बॉन्ड हो या एन एच बॉन्ड हो या फिर एच एफ बॉन्ड हो, किसी भी मॉलिक्यूल में इन ये तीनों बॉन्ड्स होंगे तो उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, ठीक है। और जो जिन दो कंपाउंड में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो दूसरे में सॉल्युबल होगी, जैसे पानी के अंदर अल्कोहल डिजोल्व हो जाएगा, पानी के अंदर अमोनिया भी डिजोल्व हो जाती है, पानी के अंदर एच एफ भी डिजोल्व हो जाता है। तो अगर आप ये देखो तो ये एथेनॉल बनाया हुआ है, इसमें सी टू एच फाइव ओ एच, ये सी टू एच फाइव ओ एच है, राइट? ठीक है, ये एच इज बीइंग हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है इसकी पानी के, जो ऑक्सीजन है उसके लोन पेयर के साथ, ये देखो, ठीक है, सो दैट्स व्हाई दे आर सॉल्युबल, ये आपस में भी हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना लेंगे। अब हमने वैसे ये डिस्कस भी कर लिया हुआ है कि पानी जो है वो पोलर मॉलिक्यूल है, राइट? तो पानी के अंदर पोलर चीजें डिजोल्व हो जाएंगी क्योंकि पानी खुद पोलर है, राइट? ऑक्सीजन का एंड है और हाइड्रोजन का एंड है, पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, तो ऑक्सीजन इज गोइंग टू अट्रैक्ट पॉजिटिव थिंग्स, हाइड्रोजन इज गोइंग टू अट्रैक्ट नेगेटिव थिंग्स, तो पोलर चीजें जो होती हैं पानी में डिजोल्व हो जाती हैं, पोलर सॉल्वेंट्स पानी में डिजोल्व हो जाते हैं, पोलर कंपाउंड्स पानी में डिजोल्व हो जाते हैं। सोडियम क्लोराइड को पानी में डालो तो डिजोल्व हो जाता है क्योंकि सोडियम आयन जो है वो ऑक्सीजन के एंड की तरफ अट्रैक्ट होता है और सी एल आइन जो है वो हाइड्रोजन के एंड की तरफ अट्रैक्ट होता है। एज यू कैन सी हियर, ये बेसिकली ये वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, सोडियम आइन के अराउंड देखो ये नेगेटिव आइन्स, नेगेटिव एंड्स हैं, ऑक्सीजन का जो एंड है ना आपका पानी का, ये वो अट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। तो पोलर मॉलिक्यूल्स एंड आयोनिक कंपाउंड डिजॉल्व इन वाटर बिकॉज दे हैव ऑपोजिटली चार्ज एंड्स। सो दिस इज ऑल फ्रॉम दिस बिग चैप्टर, आई होप यू गॉट इट। And don't worry if even if you feel that you have gotten 70 to 80% of it, I think that is good enough because rest 20, rest of
the percentage will come from the topicals that you will do after this video. तो टॉपिकल्स भी मैं अपलोड करूंगा, तो उससे जो है वो आपको इस चैप्टर पे क्लोजर मिल जाएगा. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर एंड मोस्टली अगर आप स्कूल में करोगे तो आपको एटलीस्ट एक अक्सर 1 महीना लगा देते हैं स्कूल्स में इसको खत्म करवाने के लिए, 3 से 4 हफ्ते लगा देते हैं. तो आई होप कि समझ आ गया होगा. इंशाल्लाह सी यू इन द नेक्स्ट टॉपिकल्स वीडियो.